Assalamu alaikum. Today we'll discuss saving and investment in open economy. In the last chapter we discussed saving and investment with consumption. So since we know that almost every economy in today's world is open economy, it involves in international trade. That is why it is really very important to discuss saving and investment in open economy. So in this we'll discuss balance of payments. आप लोग हमेशा इस तरह के terms से वाबस्तगी रही होगी, आपकी मीडिया में सुने होंगे balance of payments है क्या? Let's discuss. It is a record of countries' international transactions. जिस तरह हम कोई भी firm अपनी transactions record करती है, क्या sell करती है, क्या buy करती है, क्या expenses हैं उसके. Similarly, country भी अपनी international transactions जो के internationally किसी भी और country के साथ transactions में involved होता है, कोई भी economy, कोई भी country, वो अपनी international transactions को भी record करता है और उससे कहते हैं balance of payments. So balance of payments is the record of country's international transactions. जो भी country की international transactions हैं, उसको record करने को हम balance of payments कहते हैं. इसमें दो accounts होते हैं, current account plus capital and financial account. So we have to deal with these two accounts. इसको detail में discuss करते हैं. Before that, we discuss कि ये है क्या flow of funds. मिसाल के तौर पे कोई भी ऐसे international transactions जिसके as a result of that अगर funds of flow in the country हो, पाकिस्तान में मिसाल के तौर पे लिख दिया है, अगर flow of पाकिस्तान के अगर balance of payments हम record कर रहे हैं, तो कोई भी ऐसी transaction जिसका flow of funds इन पाकिस्तान आए, यानी जो funds हैं, जो पैसा है, जो receipts हैं, अगर वो पाकिस्तान में आती हैं, तो इसे credit item with a plus sign. और अगर flow of funds outside पाकिस्तान है, तो इसे debit item with a negative sign. Definitely, accounting students might get confused क्योंकि उनके थोड़ी सी understanding में fluctuations होती हैं, in my opinion. लेकिन वो भी इसी तरह की बात करती है, लेकिन they will get confused के वहाँ पे whatever comes in is a debit item, whatever goes out from the firm, from the industry is credit item. लेकिन we are studying economics, so we'll discuss this. In economics, when while we record balance of payments, तब हमारे पास जो भी funds of flow of funds within our country आए, that's called credit item. जब भी flow of funds outside Pakistan जाए, that's called a debit item with a negative sign. So we'll record that transaction with a negative sign at the debit side. अगर पैसे पाकिस्तान में, funds पाकिस्तान में आ रहे हैं, so it's a credit item with a plus sign. We'll record this like this. हम इसे अब detail में discuss करते हैं. So current account, जो कि हमने कहा है कि balance of payments में दो तरह के accounts आते हैं, current account plus capital and financial account. So current account को पहले discuss कर लेते हैं. Current account क्या है? Current account it records or it measures countries currently transactions or international trade of countries currently produced goods and services along with a net unilateral transfers. आसान लफ्जों में जो भी currently produced goods and services होती हैं किसी भी country की, उसकी जो लेना देना होता है, उसकी trade होती है, we call that or we record that under current accounts. मिसाल के तौर पे क्या है? It involves net exports, it involves net income from abroad, it involves net unilateral transfers. Let's discuss this in detail. Net exports, we all know this. Exports जो हम जो चीजें, जो goods and services rest of the world को बेचते हैं, we sell them to them. So that's called exports. And when we purchase from rest of the world, that's called imports. So net exports हम यहाँ पे record करते हैं. अब export मिसाल के तौर पे पाकिस्तान अगर एक कंप्यूटर इंडिया को बेचता है, एक्सपोर्ट करता है इंडिया को, तो वो हमारे पास क्रेडिट आइटम होगा या डेबिट आइटम होगा? वो प्लस साइन के साथ रिकॉर्ड किया जाएगा या माइनस साइन के साथ रिकॉर्ड किया जाएगा? लेट्स एनालाइज दिस. जब हम एक्सपोर्ट करते हैं टू इंडिया, दैट मीन्स फ्लो ऑफ फंड्स किस कंट्री में आ रहा है. अगर पाकिस्तान एक्सपोर्ट करता है तो हमारे पास क्या आता है? इंडिया के पास जाता है कंप्यूटर, और फंड्स किसके पास फ्लो कर रहे हैं? पाकिस्तान में. सो दैट्स डेफिनेटली ए क्रेडिट आइटम विद अ प्लस साइन. अगर इंडिया पाकिस्तान को कोई चीज बेचता है तो वो क्या है? हमारी इंपोर्ट है. सो फ्लो ऑफ फंड्स पाकिस्तान में हो रहा है या आउटसाइड पाकिस्तान हो रहा है? डेफिनेटली आउटसाइड पाकिस्तान हो रहा है. सो हम इसे इट्स अ डेबिट आइटम विद अ नेगेटिव साइन. सो जो भी हम एक्सपोर्ट करते हैं वो हमारा क्रेडिट आइटम होता है विद अ प्लस साइन, क्योंकि फ्लो ऑफ फंड्स विद इन आवर कंट्री हो रहा है. और जो भी हम इंपोर्ट करते हैं, इट्स अ डेबिट आइटम
विद माइनस साइन, क्योंकि फ्लो ऑफ फंड्स जब हम इंपोर्ट करते हैं, चीज खरीदते हैं, तो बेसिकली पैसा बाहर जाता है, जो फ्लो ऑफ फंड्स है वो आउटसाइड पाकिस्तान है, दैट्स व्हाई वी कॉल इट अ डेबिट आइटम विद अ नेगेटिव साइन। सिमिलरली ये गुड्स की बात हो गई, सर्विसेज भी हम एक्सपोर्ट्स और इंपोर्ट्स कर रहे होते हैं। मिसाल के तौर पर अगर कोई डॉक्टर, मेडिकल डॉक्टर यूएस जाकर अपनी सर्विसेज दे रहा है और वो पैसा यहाँ आ रहा है, पैसा कमा के यहाँ आता है, तो दैट मींस कि वो जो फ्लो फंड्स है वो पाकिस्तान में हुआ है। सो हमने क्या एक्सपोर्ट किए अपनी सर्विसेज, और फ्लो फंड्स कहाँ पे आए हैं, वो पाकिस्तान में आए हैं पैसे, तो डेफिनेटली इट्स अ क्रेडिट आइटम विद अ प्लस साइन। अगर कोई अमेरिकन यहाँ पे आके काम करता है और पैसे कमा के जाता है, सो इट्स अ क्रेडिट आइटम, सॉरी इट्स अ डेबिट आइटम फॉर पाकिस्तान विद अ माइनस साइन। सिमिलरली अगर कोई बंदा पाकिस्तान में आता है और लेट्स अज्यूम कि वो टूरिज्म सर्विसेज रिसीव करते हैं, हमारी मरी हमने हमारे घूमने आता है, हमारे जो खैबर पख्तूनख्वा है, नॉर्दर्न एरियाज जो है हमारे, वहां घूमने आता है, सो डेफिनेटली वो यहाँ पे पैसे खर्च करता है। सो फ्लो फंड्स कहाँ पे हुआ, पाकिस्तान में। सो हमारे लिए क्या हुआ, ये हमने एक्सपोर्ट किए हैं सर्विसेज, सो हाउ वुड वी रिकॉर्ड इट, विल रिकॉर्ड दैट एज द क्रेडिट आइटम विद अ प्लस साइन। अगर पाकिस्तानी कहीं घूमने जाते हैं, सो दैट डेफिनेटली इट्स अ डेबिट आइटम विद अ माइनस साइन। सो आई थिंक कि आप लोगों को अब ये क्लियर हो गया होगा कि फ्लो फंड्स जब भी आपके कंट्री में आए, जब भी आपकी कंट्री में हो, इनसाइड किसी भी कंट्री हो इकोनॉमी के, दैट्स कॉल्ड अ डेबिट क्रेडिट आइटम विद अ प्लस साइन। जब भी आउटफ्लो हो फंड्स का, दैट्स कॉल्ड अ डेबिट आइटम, विल रिकॉर्ड दैट एज द डेबिट आइटम विद अ माइनस साइन। सो नेट इनकम फ्रॉम अब्रॉड, जिस तरह से हमने कहा पहले भी मैं मिसाल दे चुका हूं, उसमें नेट एक्सपोर्ट्स वाले में मैंने ये वाली मिसाल भी दे दी थी। नेट इनकम फ्रॉम अब्रॉड, वी ऑल नो दिस नाउ, जो हमने नेट फैक्टर पेमेंट्स लास्ट चैप्टर में पढ़ी थी जीडीपी वाले में, तो उसमें और इसमें कोई फर्क नहीं है। वो जो नेट इनकम फ्रॉम अब्रॉड में क्या है, वो रिसेट्स जो हमारे लोगों ने कहीं बाहर जाकर कमाई है, लेकिन फ्लो फंड्स हमारे पाकिस्तान में हुए, मैं पाकिस्तान से बाहर जाकर कहीं कमाता हूँ और पैसा कमा के यहाँ आता हूँ, सो इट्स अ क्रेडिट आइटम विद द प्लस साइन। और कुछ लोग जो फॉरेनर्स यहाँ पे आ रहे हैं और हम उन्हें पे करते हैं, सो दैट्स अ डेबिट आइटम, क्योंकि हम इंपोर्ट कर रहे हैं उनकी सर्विसेज, सो दैट विल बी रिकॉर्डेड एज अ डेबिट आइटम विद अ नेगेटिव साइन। सो उसके जो नेट होता है, जो डिफरेंस होता है, एसेट्स माइनस पेमेंट्स, उसको हम रिकॉर्ड करते हैं करंट अकाउंट। सो नेट यूनिलेटरल ट्रांसफर्स, एज द नेम सेज, इट्स अ यूनिलेटरल ट्रांसफर, इट्स अ वन वे एक्टिविटी। मिसाल के तौर पर किस तरह से नेट यूनिलेटरल ट्रांसफर जो हम करंट अकाउंट में रिकॉर्ड करते हैं, किस तरह से, जब फॉरेन एड वगैरह इसमें आ जाती है, गिफ्ट फ्रॉम वन कंट्री आ जाता है, अगर पाकिस्तान को फॉरेन एड मिलती है, पाकिस्तान को फॉरेन एड मिलती है, तो डेफिनेटली इट्स अ फ्लो ऑफ फंड इज टेकिंग प्लेस इनसाइड कंट्री, सो इनफ्लो है फंड्स का, सो विल रिकॉर्ड दैट एज अ क्रेडिट आइटम विद अ प्लस साइन। अगर हम किसी कंट्री को, सोमालिया को, डेफिनेटली ऐसे कंट्रीज को ही हम एड दे सकते हैं जो कि हमसे बहुत ज्यादा गरीब हैं, या किसी भी नेचुरल कैटास्ट्रॉफी के वक्त हम किसी ऐसे कंट्री को मदद देते हैं, फॉरेन एड देते हैं, उनकी हेल्प आउट करते हैं, तो वो क्या होगा, वो क्योंकि हम हमारे कंट्री से आउटफ्लो हो रहा है फंड्स का, सो दैट विल बी रिकॉर्डेड एज अ डेबिट आइटम विद अ माइनस साइन। सो जब भी हमें एड मिले, गिफ्ट मिले, कोई कंट्री हमें गिफ्ट दे देता है, तो वो इट्स अ क्रेडिट आइटम, क्योंकि इनफ्लो हो रहा है फंड्स का हमारे कंट्री में। अगर हम किसी को गिफ्ट दें किसी भी और कंट्री को, तो दैट्स अ डेबिट आइटम विद अ माइनस साइन, क्योंकि आउटफ्लो ऑफ फंड्स हो रहा है। सो आई थिंक इट्स क्लियर नाउ, करंट अकाउंट इन्वॉल्व्स नेट एक्सपोर्ट्स, नेट इनकम फ्रॉम अब्रॉड एंड नेट यूनिलेटरल ट्रांसफर। नाउ वी डिस्कस कैपिटल एंड फाइनेंशियल अकाउंट, सिंस वी आर डन विद द करंट अकाउंट। सो कैपिटल एंड फाइनेंशियल अकाउंट है क्या, ये रिकॉर्ड करता है, अंडर दिस कैपिटल एंड फाइनेंशियल अकाउंट वी रिकॉर्ड the flow of assets, country's assets from one country to the other. याद रहे current accounts में हमने currently produced goods and services को record किया था, जब वो inflow होता है उनका या outflow होता है, as a result funds inflow होते हैं या outflow होते हैं, against goods and services जो कि currently produced हैं। capital and financial accounts में हम record करते हैं flow of country's assets to the other। मिसाल के तौर पे हम फंड्स तो डेफिनेटली उसका इनफ्लो और आउटफ्लो ही रिकॉर्ड करते हैं, लेकिन किसके अगेंस्ट, एसेट्स के अगेंस्ट, करंटली प्रोड्यूस गुड्स एंड सर्विसेज के अगेंस्ट नहीं। सो करंट अकाउंट में हम करंटली प्रोड्यूस गुड्स एंड सर्विसेज का जब स्वैप ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज कर रहे थे, उसके अगेंस्ट इनफ्लो और आउटफ्लो हो रहा था फंड्स का, उससे हम करंट अकाउंट में रिकॉर्ड करते हैं। वेयर एज जब भी एसेट्स की बात होगी तो हम कैपिटल एंड फाइनेंशियल अकाउंट में रिकॉर्ड करेंगे। अब ये कैपिटल अकाउंट है क्या, इट रिकॉर्ड्स यूनिलेटरल ट्रांसफर्स ऑफ एसेट्स फ्रॉम कंट्रीज,
such as debt forgiveness or migrants transfers. अब ये unilateral transfers है capital account में. अच्छा मैं आपको बताता चलूँ कि जुलाई 1999 से पहले capital account ही financial account और capital जो हम कह रहे हैं capital and financial account इसे सिर्फ capital account कहा जाता था before July 1999. So if you deal with the data which is prior to 1999 July, तो definitely आपको सिर्फ capital account वहाँ पे नजर आएगा. So उसके बाद after that the economists have separated these account that capital account into two fragments, which is capital and financial account. So capital account क्या रह गया है अब, जिसमें हम unilateral transfers of assets from country to another, उसके against जो swap होते हैं good assets का, उसके against जो inflow of funds होता है या outflow of funds होता है, उसको record करते हैं. मिसाल के तौर पे जिस तरह debt forgiveness है, capital account में आता है debt forgiveness and migrants transfers. Debt forgiveness क्या है? कि अगर अमेरिका ने हमें कर्जा दिया और वो माफ कर दिया, तो हमारे पास क्या हुआ? वो inflow of funds हुआ, क्योंकि पैसे हमारे पास आए. So that definitely will be recorded as a credit item with a plus sign. अगर हमने किसी और कंट्री को कर्जा दिया था और हम वो माफ कर देते हैं, then definitely unilateral transfer है. हमने वो उसका वापस नहीं लिया, सिर्फ वन वे एक्टिविटी हुई है, सिर्फ हमने कर्जा दिया और फिर माफ कर दिया. सो हमारे लिए क्या हो जाएगा ये, इट विल बी रिकॉर्डेड फॉर आवर बैलेंस ऑफ पेमेंट्स अंडर कैपिटल अकाउंट एज अ डेबिट आइटम विद अ माइनस साइन. सो अगर हमारा कर्जा माफ होता है, सो इट्स अ क्रेडिट आइटम विद अ प्लस साइन. अगर हम कर्जा अपना किसी को दिया हुआ वो माफ करते हैं, सो इट्स अ डेबिट आइटम विद अ माइनस साइन. या माइग्रेंट्स ट्रांसफर्स. माइग्रेंट्स ट्रांसफर्स क्या है? जब भी मिसाल के तौर पे कोई भी माइग्रेशन होती है पाकिस्तान में, और जो माइग्रेंट्स हैं, वो जो मुहाजिर हैं, वो अपने साथ चीजें ले आते हैं, अपने एसेट्स ले आते हैं. तो क्योंकि एसेट्स पाकिस्तान में आए हैं, सो इनडायरेक्टली उसका जो फ्लो है दैट हैज टेकन इनसाइड पाकिस्तान. इनफ्लो ऑफ फंड्स हुआ है, इनफ्लो ऑफ एसेट्स हुआ है रादर. सो विल रिकॉर्ड दैट एज अ क्रेडिट आइटम विद अ प्लस साइन. अगर हमारे यहां से लोग जाएं और माइग्रेंट्स जाएं किसी और मुल्क और वो अपने साथ एसेट्स ले जाएं, तो डेफिनेटली दैट विल बी रिकॉर्डेड एज अ डेबिट आइटम विद अ माइनस साइन. सो फाइनेंशियल अकाउंट्स क्या है? फाइनेंशियल अकाउंट्स में हम देखते हैं फ्लो ऑफ एसेट्स. यहां पे हम देख रहे थे फ्लो ऑफ एसेट्स यूनिलैटरल ट्रांसफर्स को देख रहे थे. यहां पे फ्लो ऑफ एसेट्स जो के बायलैटरल हो, जो के ट्रांजैक्शंस के जमरे में आते हो, जब आप गुड्स सेल और बाय करते हैं, सो यू हैव टू पे. यहां पे डेट फॉरगिवनेस, कोई आपको कोई अगर आपका कर्जा माफ कर देता है, सो यू डोंट हैव टू परफॉर्म एनी अदर एक्टिविटी फॉर दैट. सो इट्स नॉट अ ट्रांजैक्शन उस तरह से, इट्स अ यूनिलैटरल ट्रांसफर. ठीक है, लेकिन यहां पे हम फ्लो ऑफ एसेट्स को रिकॉर्ड करेंगे. मिसाल के तौर पे पाकिस्तानी कोई भी सेल करता है, सेल्स अ होटल टू द यूएस सिटीजन. अगर पाकिस्तानी है और पाकिस्तान में एक होटल है, वो बेच देता है किसी भी यूएस सिटीजन को. पाकिस्तान में एक होटल है मिसाल के तौर पे, मूविन पिक है, अगर वो पाकिस्तानी होटल है, लेट्स अज्यूम, अगर वो किसी यूएस सिटीजन को हम बेच देते हैं, तो क्या हुआ? इसे फाइनेंशियल अकाउंट पे हम रिकॉर्ड करेंगे. किस तरह से? फ्लो फंड्स हमारे पास आए या हमारे पास से गए हैं. डेफिनेटली हमने अगर बेचे हैं, तो हमने तो होटल के ओनरशिप कागजात उसे दिए, लेकिन पैसा तो हमारे पास आया. वी हैव सोल्ड दिस होटल आउट. सो व्हाट हैपेंस? इट्स अ क्रेडिट आइटम विद अ प्लस साइन, क्योंकि फ्लो ऑफ फंड्स हमारे पाकिस्तान में हुआ है. इट्स एन इनफ्लो ऑफ फंड्स. सो अगर हम किसी और को, मिसाल के तौर पे हम यूएस में जाके कोई होटल खरीदते, तो क्या होता? क्योंकि हमने पैसे वहां दे दिए हैं, यूएस में पैसे चले गए हैं. फ्लो ऑफ फंड्स आउटफ्लो है, ये आउटफ्लो ऑफ फंड्स है. सो तब ये डेबिट आइटम के तौर पे रिकॉर्ड किया जाता और विद अ माइनस साइन. सिमिलरली अगर पाकिस्तानी कोई दे ओपन अ बैंक अकाउंट इन द यूएस, अगर मैं पाकिस्तानी हूं और मैं यूएस में अपना बैंक अकाउंट ओपन करता हूं, तो डेफिनेटली फ्लो फंड्स कहां पे हुआ? यूएस में. सो हमारे पास से आउटफ्लो हो गया फंड्स का. सो हमारे लिए क्या हो गया ये ट्रांजैक्शन? इट्स अ डेबिट आइटम विद अ नेगेटिव साइन. और अगर कोई अमेरिकन पाकिस्तान में अकाउंट खोलता है, सो दैट विल बी रिकॉर्डेड एज अ क्रेडिट आइटम विद अ प्लस साइन. सो डेफिनेटली वी हैव अंडरस्टूड के बैलेंस ऑफ पेमेंट्स में हम दो तरह के अकाउंट्स के साथ डील करते हैं, जिसमें करंट अकाउंट एंड कैपिटल एंड फाइनेंशियल अकाउंट. करंट अकाउंट में वी डील विद नेट एक्सपोर्ट्स ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज, नेट इनकम फ्रॉम अब्रॉड एंड नेट यूनिलैटरल ट्रांसफर्स. व्हेयरएज कैपिटल एंड फाइनेंशियल अकाउंट में वी डील विद कैपिटल एंड फाइनेंशियल अकाउंट, जिसमें कैपिटल में हम डेट फॉरगिवनेस और माइग्रेंट्स ट्रांसफर्स को रिकॉर्ड करते हैं, उसके आउटफ्लो और इनफ्लो को, और फाइनेंशियल अकाउंट में हम जो एसेट्स, फ्लो ऑफ एसेट्स होता है फ्रॉम वन कंट्री टू अनदर,
उसके आउटफ्लो और इनफ्लो को हम फंड्स आउटफ्लो हुए या इनफ्लो हुए एज अ रिजल्ट ऑफ दैट स्वैप ऑफ गुड्स हम उसे सॉरी नॉट गुड्स एसेट्स तो हम उसे रिकॉर्ड करते हैं. लेट्स नाउ डिस्कस कैपिटल एंड फाइनेंशियल अकाउंट का बैलेंस. बैलेंस क्या होता है? वी से थ्योरेटिकली स्पीकिंग के करंट अकाउंट प्लस कैपिटल एंड फाइनेंशियल अकाउंट को जब हम सम अप कर लेते हैं सो द नेट रिजल्ट इज जीरो. ये किस तरह से है? इनडायरेक्टली स्पीकिंग हम देखते हैं कि किसी और की स्पेंडिंग किसी और की इनकम बन जाती है. अलोंग दीज लाइंस अगर हम देखें कि अगर लेट्स अज्यूम के दो कंट्रीज हैं दुनिया में पाकिस्तान और इंडिया. लेट्स अज्यूम तो अगर पाकिस्तान का सरप्लस है तो डेफिनेटली इंडिया के पास डेफिसिट होगा क्योंकि जो हमारा फायदा है वो किसी और का नुकसान होगा उस तरह से इफ वी अज्यूम द जीरो सम गेम. सिमिलरली ये चीजें हम दो केसेस के थ्रू डिस्कस करेंगे कि अगर लेट्स अज्यूम कि पाकिस्तानी इंपोर्ट्स 1000 रुपीज अनियंस फ्रॉम इंडिया. लेट्स अज्यूम कि पाकिस्तान ने 1000 रुपए के अनियंस प्याज इंडिया से इंपोर्ट किए हैं. सो हमारे पास ये किस तरह से रिकॉर्ड की जाएगी? डेफिनेटली इट्स एन गुड्स एंड सर्विसेज की लेन देन है. सो फ्लो फंड्स हैव आउटफ्लोन फ्रॉम पाकिस्तान. आउटफ्लो ऑफ फंड्स है पाकिस्तान से क्योंकि हमने इंपोर्ट किया है. सो हमने अनियंस लेके पैसे इंडिया को दिए हैं. सो आउटफ्लो हुआ है. सो ये डेबिट आइटम के तौर पर रिकॉर्ड की जाएगी पाकिस्तान के लिए विद अ माइनस साइन. वी कैन सी दिस 1000 रुपीज हमारे अकाउंट से माइनस हो गए. सो अब हम सोचते हैं कि इंडिया भी हम पे डिपेंडेंट है क्योंकि सिर्फ दो कंट्रीज हैं दुनिया में. तो इंडिया भी जो 1000 उसने कमाया है और दुनिया में सिर्फ दो चीजें प्रोड्यूस हो रही है राइस और अनियन. राइस पाकिस्तान करता है अनियन इंडिया कर रहा है. सो इंडिया के पास 1000 रुपए आ गया है. अब वो 1000 रुपए का क्या करता है? वो हमसे राइस इंपोर्ट कर लेता है. इंडिया इंपोर्ट्स रुपीज 1000 राइस फ्रॉम पाकिस्तान. अगर इंडिया हमसे इंपोर्ट करता है तो डेफिनेटली हमने क्या किया? एक्सपोर्ट किया. हमने चीज राइस 1000 के बेचे. सो पैसे किसके पास आए? हमारे पास आए. सो इनफ्लो ऑफ फंड्स हुआ है. सो हमारे पास करंट अकाउंट हैज इंक्रीज बाय 1000. सो द नेट रिजल्ट फॉर पाकिस्तान इज जीरो अगर देखा जाए. या ओवरऑल दुनिया इंडिया के लिए भी ऐसा ही होगा. सो करंट अकाउंट प्लस कैपिटल एंड फाइनेंशियल अकाउंट इसका जो सम होता है दैट इज जीरो. अब यहां पे अगर इस ट्रांजैक्शन में देखिए हमारे पास कैपिटल एंड फाइनेंशियल अकाउंट अनटच्ड है. यहां पे कोई ट्रांजैक्शन कैपिटल एंड फाइनेंशियल अकाउंट में नहीं हुई. वेयरएज दोनों ट्रांजैक्शन करंट अकाउंट के जमरे में आती है. सो फर्स्ट करंट अकाउंट पाकिस्तान का डिक्रीज हुआ क्योंकि फ्लो फंड्स आउटसाइड गया. आउटफ्लो हुआ फंड्स का. सो 1000 से डिक्रीज हुआ. उसके बाद 1000 से इंक्रीज हुआ क्योंकि हमने एक्सपोर्ट किया है उसके बाद. ठीक है. सो नेट रिजल्ट इज जीरो. सिमिलरली अगर थोड़ा सा यहां देखें कि हम अज्यूम करते हैं कि ये इंडिया वाली ये वाली ट्रांजैक्शन अब हम ओमिट कर देते हैं और देखते हैं कि अगर इंडिया कैपिटल एंड फाइनेंशियल अकाउंट में ट्रांजैक्शन करता तो क्या होता. क्योंकि डेफिनेटली पॉसिबल है कि पाकिस्तान ये ट्रांजैक्शन सेम रहती है. नाउ दिस इज सेम. पाकिस्तान इंपोर्ट्स रुपीज 1000 अनियंस फ्रॉम इंडिया. इंडिया के पास 1000 रुपया चला गया हमारे पास से. हमारे पास से माइनस हो गया. जो हम देख रहे हैं पाकिस्तान का करंट अकाउंट किस तरह से डिक्रीज हुआ 1000 से. वी हैव रिकॉर्डेड दिस. अब हम अज्यूम करते हैं कि इंडिया वो राइस इंपोर्ट नहीं कर रहा हमसे. लेट्स से कि वो करता है बैंक अकाउंट खुलवा लेता है हमारे पास. इंडिया क्या करता है कि इंडियन जो है वो पाकिस्तान में बैंक अकाउंट खुलवा लेता है जिसमें 1000 रुपए डिपॉजिट कर देता है पाकिस्तानी बैंक में. सो पाकिस्तान के लिए क्या होगी रिकॉर्ड ट्रांजेक्शन? डेफिनेटली एसेट्स हैं, फाइनेंशियल एसेट्स हैं. तो हमारे पास क्या होगी? ये हमारे पास फाइनेंशियल अकाउंट कैपिटल एंड फाइनेंशियल अकाउंट में रिकॉर्ड की जाएगी. आउटफ्लो हुआ या इनफ्लो हुआ फंड्स का? डेफिनेटली हमारे लिए इनफ्लो हुआ. सो हमारे पास कैपिटल एंड फाइनेंशियल अकाउंट 1000 से इंक्रीज होगा. सो नेट इफेक्ट इज जीरो. पहले हमारे पास करंट अकाउंट डिक्रीज हुआ बाय 1000 एंड देन कैपिटल एंड फाइनेंशियल अकाउंट 1000 से इंक्रीज हो गया. सो द नेट इफेक्ट इज जीरो. सो डेफिनेटली अगर आप करंट अकाउंट आपके पास प्लस में है इसमें सरप्लस में है तो अज्यूमिंग दिस तो इट शुड बी इन डेफिसिट. करंट अकाउंट पॉजिटिव है तो करंट कैपिटल एंड फाइनेंशियल अकाउंट नेगेटिव में होगा. सो देयर सम इज जीरो. अगर ये अनटच्ड है तो डेफिनेटली यहीं पे ट्रांजैक्शन होगी. कोई करंट अकाउंट सरप्लस में होगा और किसी अगेन करंट अकाउंट डेफिसिट में होगा. कोई ना कोई हम चीज इंपोर्ट करेंगे. सो अल्टीमेटली द नेट रिजल्ट इज जीरो. एक और चीज आपको बताता चलूं के जब हम जो आप बैलेंस ऑफ पेमेंट्स की हम ट्रांजैक्शंस करते हैं व्हाट वी डू इज मिसाल के तौर पे करंट अकाउंट सरप्लस. आजकल हम बहुत सुनते हैं करंट अकाउंट्स हमारे करंट अकाउंट का इशू चल रहा है. इसका क्या मतलब है कि हम जो इंपोर्ट कर रहे हैं वो ज्यादा है किससे? एक्सपोर्ट से. सो डेफिनेटली जो हमारे पास क्रेडिट आइटम है मिसाल के तौर पे वो इस वक्त $23.9 बिलियन का है और जो
इम्पोर्ट आइटम है, हम जो इम्पोर्ट करते हैं वो जो नेगेटिव साइन है वो डेबिट आइटम है, वो तकरीबन आई गेस के 60.9 या 60.1 से हम बिलियन डॉलर्स का हम इम्पोर्ट करते हैं. सो डेफिनेटली इम्पोर्ट्स आर ग्रेटर देन एक्सपोर्ट्स. इनडायरेक्टली डेबिट आइटम इज ग्रेटर देन क्रेडिट आइटम, और नेगेटिव वैल्यूज आर ग्रेटर देन पॉजिटिव वैल्यूज. सो हमारे पास ये डेफिसिट होता है, और अगर वाइस वर्सा होता, अगर पॉजिटिव या क्रेडिट आइटम ओवर आउट शाइन करता नेगेटिव आइटम को, एक्सपोर्ट्स हमारी ज्यादा होती है इंपोर्ट्स की, तो डेफिनेटली हमारे पास करंट अकाउंट सरप्लस होता. अगर दोनों इक्वल हो तो करंट अकाउंट बैलेंस होता है. सिमिलरली कैपिटल एंड फाइनेंशियल अकाउंट, अगर फ्लो ऑफ फंड्स, फ्लो ऑफ एसेट्स के, जब एसेट्स आपने स्वैप किए अदर कंट्रीज के साथ, अगर फ्लो ऑफ फंड्स जो इनफ्लो हुआ है वो ग्रेटर है आउटफ्लो से, तो कैपिटल एंड फाइनेंशियल अकाउंट भी सरप्लस में. और अगर आउटफ्लो ग्रेटर है इनफ्लो से कैपिटल एंड फाइनेंशियल अकाउंट का, तो कैपिटल एंड फाइनेंशियल अकाउंट भी डेफिसिट में. अगर दोनों इक्वल है इनफ्लो एंड आउटफ्लो फंड्स अंडर कैपिटल एंड फाइनेंशियल अकाउंट, सो द कैपिटल एंड फाइनेंशियल अकाउंट इज ऑल्सो बैलेंस्ड. सो दिस वे वी कैन सी दैट के जो किसी एक कंट्री का, अगर मिसाल के तौर 100 कंट्री है और 99 डेफिसिट में, तो हम अज्यूम कर सकते हैं जो 100 था तो वो डेफिनेटली वो सरप्लस में होगा, क्योंकि वो सबका जो डेफिसिट है वो एक्युमुलेट करके उस कंट्री के पास जा रहा है. सिमिलरली हम देख सकते हैं कि हम जैसे कंट्रीज, हम डेवलपिंग कंट्रीज ऑन द सरफेस ऑफ द वर्ल्ड, हम डेफिसिट्स का शिकार होते हैं. तो कुछ कंट्रीज हैं जो कि डेवलप्ड पार्ट ऑफ द वर्ल्ड है, उनके पास एक्सपोर्ट्स उनकी ज्यादा होती है, सो दे एक्सपीरियंस सरप्लस. सो अगर पूरी दुनिया का बैलेंस ऑफ पेमेंट चेक किया जाए, करंट अकाउंट प्लस कैपिटल एंड फाइनेंशियल अकाउंट को सम करके देखा जाए, तो डेट विल बी इक्वल टू जीरो, थ्योरेटिकली स्पीकिंग. अब प्रैक्टिकली क्या होता है, प्रैक्टिकली हमें ये जीरो नजर नहीं आता. मिसाल के तौर पे एट टाइम्स हमें, लेट्स अज्यूम कि हमारे पास कैपिटल अकाउंट सरप्लस के साथ है 20 के, और ये कैपिटल एंड फाइनेंशियल अकाउंट डेफिसिट के साथ है 15 के. सो डेफिनेटली इनको जब सम करेंगे 20 प्लस ऑफ माइनस के 15, तो डेफिनेटली प्लस का 5 बच रहा है. सो ये क्या है प्रैक्टिकली, हमारे पास जब अकाउंट्स रिकॉर्ड किए जाते हैं इस तरह की सिचुएशन नजर आती है. सो हम उसे अज्यूम करते हैं, उसके लिए स्टेटिस्टिकल डिस्क्रिपेंसी का अकाउंट बना लेते हैं. स्टेटिस्टिकल डिस्क्रिपेंसी, आप लोग पहले भी चैप्टर में पढ़ के आए कि स्टैटिस्टिकल डिस्क्रिपेंसी क्या होती है. जब हम मिस मेजरमेंट का शिकार हो जाए कोई भी इकॉनमी, मिसाल के तौर पे जब वो डेटा अखज ना कर पाए, डेटा डराइव ना कर पाए, डेटा कलेक्ट ना कर पाए, गैदर ना कर पाए, या इनफिशंसी की वजह से उनके पास सही रिकॉर्डिंग ना हो डेटा की, जो इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन होती है उसकी सही वैल्यूज रिकॉर्ड ना की जा सके, या फिर लोग अपनी इनकम बचाने के लिए, जो एक्सपोर्टर्स हैं वो अब टैक्स से बचने के लिए अपनी इनकम छुपा लें, सो टैक्स इविजन के लिए, सो इनएफिशिएंसी भी हो सकती है, वो टैक्स इविजन के लिए भी इनकम भी लोग छुपा सकते हैं, या मिस मेजरमेंट भी हो सकती है. इन रीजन की वजह से जब दोनों अगर इक्वल नहीं होते जो प्रैक्टिकली, तो हम कहते हैं कि वो उसको लिए हम स्टेटिस्टिकल डिस्क्रिपेंसी का अकाउंट बना देते हैं. मिसाल के तौर पर अब ये 20 के साथ हमारे पास प्लस में है और ये 15 के साथ माइनस में होता, तो हम क्या करते हैं यहाँ पे स्टेटिस्टिकल डिस्क्रिपेंसी इन्वॉल्व कर देते और माइनस 5 यहाँ पे प्लस कर देते. सो प्लस के 20 हो जाते और माइनस के 20 हो जाते, अल्टीमेटली वो दोनों कैंसिल आउट कर जाते और हमारे पास नेट इफेक्ट जीरो आ जाता. नाउ वी आर क्लियर विद द बैलेंस ऑफ पेमेंट अकाउंटिंग. अब एक छोटा सा टॉपिक है जो कि डिस्कस करना बहुत जरूरी है, जो कि हमने फर्दर जो इस चैप्टर को पढ़ेंगे उसके लिए हमें मदद देगा, वो है मैंने 5 आइटम्स जिसे इक्विवेलेंट मेजर्स भी कहा जाता है. ईच आइटम डिस्क्राइब द सेम सिचुएशन. एक छोटा सा टॉपिक हम डिस्कस करेंगे कि जो 5 आइटम्स हैं जो मैंने लिखे हैं यहाँ पे, ये तकरीबन सेम सिचुएशन को डिस्क्राइब करते हैं. सो अगर हम ये कहें तो इसका मतलब ये भी हो सकता है, इसके लिए रिप्लेस कर सकते हैं. अगर ये कहूं तो इससे भी ये रिप्लेस किया जा सकता है, यानी वे इक्विवेलेंट मेजर्स हैं, एक दूसरे के लिए रिप्लेसेबल हैं, एक दूसरे के साथ रिप्लेस किए जा सकते हैं या ऑल्टरनेटिवली यूज किए जा सकते हैं. ये 5 चीजें, क्योंकि हम आगे चल के इस तरह की 5 चीजें डिस्कस करेंगे, सो विल रिप्लेस इट. सो लेट्स अंडरस्टैंड इट. अगर मैं कहूं कि करंट अकाउंट सरप्लस ऑफ 1000 है, करंट अकाउंट सरप्लस ऑफ 1000 रुपीज है, तो इनडायरेक्टली मैं ये भी कह सकता हूं कि हमारी नेट एक्सपोर्ट्स ऑफ 1000 है, क्योंकि डेफिनेटली जब नेट एक्सपोर्ट्स हमारी होगी 1000 है, तो इसका क्या मतलब है, एक्सपोर्ट्स माइनस इम्पोर्ट्स. अगर एक्सपोर्ट्स 4000 है और हमारी इंपोर्ट्स 3000 है, सो नेट एक्सपोर्ट्स इज 1000, ठीक है. सो करंट अकाउंट सरप्लस इज 1000,
सो अगर मैं ये कहूँ करंट अकाउंट सरप्लस थाउजेंड्स का है या ये कहूंगे नेट एक्सपोर्ट्स ऑफ हमारे पास 1000 की है, तो ऑलमोस्ट आई एम सेइंग द सेम थिंग, हम उसको वी कैन इंप्लाई दिस फ्रॉम दिस। या इनडायरेक्टली मैं ये कहूंगे कैपिटल एंड फाइनेंशियल अकाउंट डेफिसिट ऑफ 1000, हमें पता है कि करंट अकाउंट प्लस कैपिटल एंड फाइनेंशियल अकाउंट जब सम अप कर लेते हैं उनका नेट जो होता है उनका एंड रिजल्ट क्या होता है, जीरो। सो अगर करंट अकाउंट सरप्लस 1000 का है तो डेफिनेटली कैपिटल एंड फाइनेंशियल अकाउंट डेफिसिट ऑफ 1000, वी हैव डिस्कस्ड दिस। या अगर मैं कहूंगा नेट एक्सपोर्ट्स ऑफ 1000 है मेरे पास, सो आई इनडायरेक्टली कैन मीन इज कैपिटल एंड फाइनेंशियल अकाउंट डेफिसिट ऑफ 1000, इट्स इक्विवेलेंट माय ईयर। या मैं ये कहूंगा नेट फॉरेन लेंडिंग मैंने 1000 की है क्योंकि हमारे पास करंट अकाउंट सरप्लस था, सो व्हाट वी डिड इज इनडायरेक्टली मैं हम कहें कि तो हमारे पास सेविंग्स पड़ी है। अगर आपको याद हो पर्पसेस ऑफ सेविंग को डिस्कस करते हमने डिस्कस किया था कि एक पर्पस क्या है कि अगर किसी और कंट्री का करंट अकाउंट डेफिसिट में है तो हम उससे भी हम लैंड कर सकते हैं, उससे फाइनेंस कर सकते हैं बाय लैंडिंग देम, बाय उनको कर्जा देके हम नेट फॉरेन लैंडिंग भी अपनी 1000 की बढ़ा सकते हैं। वो कब बढ़ा सकते हैं, जब हमारे पास करंट अकाउंट सरप्लस होगा या नेट एक्सपोर्ट्स हमारी होंगी थाउजेंड्स की या कैपिटल एंड फाइनेंशियल अकाउंट हमारा डेफिसिट का होगा। इसका मतलब क्या है कि हमारे पास नेट फॉरेन लैंडिंग भी 1000 की है। या नेट फॉरेन एसेट्स एक्विजिशन, फॉरेन एसेट्स एक्विजिशन क्या होता है, नेट फॉरेन एसेट्स एक्विजिशन है क्या बेसिकली कि हमने अमेरिका में कितने एसेट्स खरीदे, हमने 4 एसेट्स खरीदे लेट्स अज्यूम, और उन्होंने पाकिस्तान में कितने एसेट्स खरीदे, उन्होंने 3 खरीदे, तो नेट फॉरेन एसेट्स की एक्विजिशन हमारे पास पॉजिटिव है, हमने ज्यादा एसेट्स एक्वायर किए हैं वहां पे, लेट्स अज्यूम के मार्केट वैल्यू सेम है दोनों की। सो इसी तरह नेट फॉरेन एसेट्स भी अगर हमारे पास 1000 का करंट अकाउंट सरप्लस है तो हम अपनी नेट फॉरेन एसेट्स भी एक्वायर कर सकते हैं 1000 के। सो बेसिकली जब हम पांच ये जो स्टेटमेंट्स हैं इनका बताने का मकसद ये कि इनको इक्विवेलेंटली यूज किया जा सकता है, इनको अल्टरनेटिवली यूज किया जा सकता है। व्हेन आई से करंट अकाउंट सरप्लस ऑफ 1000 आई कैन आल्सो से करंट कैपिटल एंड फाइनेंशियल अकाउंट डेफिसिट ऑफ 1000, आई कैन आल्सो से कि नेट फॉरेन लैंडिंग हमारी 1000 की, क्योंकि डेफिनेटली 1000 आई कैन यूज फॉर दैट, आई कैन डू दैट, सो दैट दैट डेफिनेटली कैन बी रिप्लेसेबल, दैट इज रिप्लेसेबल, दीज आर अल्टरनेटिवली यूज्ड एंड आल्सो दीज आर नोन एज इक्विवेलेंट मेजर्स। करंट अकाउंट सरप्लस 1000 का है तो नेट एक्सपोर्ट्स 1000 की है, या कैपिटल एंड फाइनेंशियल अकाउंट डेफिसिट 1000 का है, या नेट फॉरेन लैंडिंग 1000 की है, ये नेट फॉरेन एक्विजिशन ऑफ कैपिटल, नेट फॉरेन एसेट्स की एक्विजिशन 1000 के साथ प्लस है। सो व्हेन आई से एनी ऑफ दीज स्टेटमेंट्स आई कैन रिप्लेस दीज स्टेटमेंट्स विद एनी ऑफ दीज अदर जो 4 रह जाते हैं उनके साथ मैं रिप्लेस कर सकता हूँ। ये इसका लॉजिक हमें ज्यादा समझ आएगी जब हम नेक्स्ट चैप्टर पढ़ रहे, सॉरी इसी चैप्टर में नेक्स्ट टॉपिक्स डिस्कस कर रहे होंगे। नाउ लेट्स डिस्कस गुड्स मार्केट इक्विलिब्रियम इन एन ओपन इकोनॉमी। सिंस वी आर डिस्कसिंग ओपन इकोनॉमी इन दिस चैप्टर, वी विल डिस्कस गुड्स मार्केट इक्विलिब्रियम कंडीशंस इन फॉर ओपन इकोनॉमीज। अगर आपको याद हो हमारे पास ये ऑलरेडी कंडीशन थी, दो कंडीशन थी हमारे पास, डिजायर्ड सेविंग और डिजायर्ड इन्वेस्टमेंट की लास्ट चैप्टर में, और एग्रीगेट सप्लाई और एग्रीगेट डिमांड की। सो एग्रीगेट सप्लाई सॉरी डिजायर्ड सेविंग मस्ट बी इक्वल टू डिजायर्ड इन्वेस्टमेंट्स, हम लास्ट चैप्टर में डिस्कस करके आए हैं कंडीशन फॉर द इक्विलिब्रियम। इस चैप्टर में सिंस वी आर डिस्कसिंग विद द ओपन इकोनॉमी सो डेफिनेटली द कंडीशन विल चेंज। हमारे पास अगर आपको पिछले चैप्टर से भी जीडीपी वाले से याद होगा, हमारे पास सेविंग इज इक्वल टू इन्वेस्टमेंट प्लस करंट अकाउंट था, इफ यू रिमेंबर। सो सिमिलरली हमारे पास ये इंटरनेशनल एलिमेंट क्योंकि ओपन इकोनॉमी के साथ डील कर रहे हैं, सो विल हैव दिस करंट अकाउंट और इंटरनेशनल ट्रेड एज पार्ट ऑफ आर कंडीशन फॉर गुड्स मार्केट इक्विलिब्रियम। सो हमारे पास क्या आ जाता है, सेविंग मस्ट बी इक्वल टू इन्वेस्टमेंट प्लस करंट अकाउंट। हमने सिंस वी हैव नाउ डिस्कस करंट अकाउंट क्या होता है, करंट अकाउंट इज द कॉम्बिनेशन ऑफ नेट एक्सपोर्ट्स ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज, नेट इनकम फ्रॉम अब्रॉड प्लस नेट यूनिलेटरल ट्रांसफर्स। पिछले चैप्टर्स में हमने नेट यूनिलेटरल ट्रांसफर्स को जीरो ज्यूम किया था, इस वजह से हमारे पास करंट अकाउंट वॉज इक्वल टू नेट एक्सपोर्ट्स प्लस नेट इनकम फ्रॉम अब्रॉड। सो इस चैप्टर में हम नेट इनकम फ्रॉम अब्रॉड को भी अज्यूम करते हैं इज इक्वल टू जीरो, सो हमारे पास करंट अकाउंट इक्वल रह जाता है नेट एक्सपोर्ट्स के। सो यहाँ पे हम करंट अकाउंट को नेट एक्सपोर्ट्स के साथ रिप्लेस कर देते हैं, सो हमारी कंडीशन फॉर गुड्स मार्केट इक्विलिब्रियम क्या बन जाती है, डिजायर्ड सेविंग, क्योंकि डेफिनेटली व्हेन द गुड्स मार्केट इज इन इक्विलिब्रियम वी हैव डिजायर्ड सेविंग एज वेल एज डिजायर्ड इन्वेस्टमेंट। सो द गुड्स मार्केट इज इन इक्विलिब्रियम इफ डिजायर्ड सेविंग इज इक्वल टू डिजायर्ड इन्वेस्टमेंट प्लस नेट एक्सपोर्ट्स।
अगर देखें पिछले चैप्टर से इस चैप्टर की कंडीशन में क्या फर्क नजर आ रहा है, दिस नेट एक्सपोर्ट विच इज एक्चुअली बिकॉज ऑफ इंटरनेशनल इन्वॉल्वमेंट किसी भी इकोनॉमी की, सिंस वी आर डिस्कसिंग विद द ओपन इकोनॉमी. सो एक कंडीशन क्या रह जाती है हमारे पास, डिजायर्ड सेविंग मस्ट बी इक्वल टू डिजायर्ड इन्वेस्टमेंट प्लस नेट एक्सपोर्ट्स. दूसरी कंडीशन जो कि हम ऑलरेडी एग्रीगेट डिमांड और एग्रीगेट सप्लाई की पढ़ चुके हैं कि एग्रीगेट सप्लाई मस्ट बी इक्वल टू द डिजायर्ड कंजम्पशन प्लस डिजायर्ड इन्वेस्टमेंट प्लस गवर्नमेंट परचेजेस प्लस नेट एक्सपोर्ट्स. सो हमारे पास एग्रीगेट सप्लाई ये है, एग्रीगेट डिमांड ये है. सो हमारे पास दो कंडीशंस हैं, डिजायर्ड सेविंग मस्ट बी इक्वल टू डिजायर्ड इन्वेस्टमेंट प्लस नेट एक्सपोर्ट्स एंड वाई इज इक्वल टू एग्रीगेट सप्लाई मस्ट बी इक्वल टू डिजायर्ड पर्सनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर्स प्लस ग्रॉस डोमेस्टिक इन्वेस्टमेंट प्लस गवर्नमेंट परचेजेस प्लस नेट एक्सपोर्ट्स. ये दो कंडीशंस है हमारे पास. थोड़ा सा ऑफ द टॉपिक हम थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं कि ये इसको थोड़ा सा और इलेबोरेट कर लेते हैं. अगर देखा जाए नेट एक्सपोर्ट्स को अगर सिंपलीफाई करें यहां से हमारे पास किसके इक्वल रह जाता है, वाई माइनस डिजायर्ड कंजम्पशन माइनस डिजायर्ड इन्वेस्टमेंट माइनस गवर्नमेंट परचेजेस. सो अगर देखा जाए एक्सपोर्ट कौन सी चीज हम करते हैं, इसको हम कहते हैं डिजायर्ड कंजम्पशन प्लस अगर कंजम्पशन इन्वेस्टमेंट और गवर्नमेंट परचेजेस तीनों मिलकर क्या बनाती हैं, ये डोमेस्टिक एब्जॉर्प्शन है. ये वो जीडीपी का हिस्सा है जो कि आप डोमेस्टिकली यूज करते हैं. अगर देखा जाए जो आपकी टोटल आउटपुट है उसमें से वो माइनस करते हैं जो कि आप डोमेस्टिक यूज कर रहे हैं, बाकी क्या रह जाता है वो जो कि आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं. मिसाल के तौर पर हमारी प्रोडक्शन है 100 और हम डोमेस्टिकली यूज कर पा रहे हैं सिर्फ 80 इन सी प्लस आई प्लस जी को मिला के अगर देखें, अगर हम 80 कर सकते हैं सो 100 में से 80 माइनस करेंगे तो हम 20 क्या कर सकते हैं, एक्सपोर्ट्स के लिए यूज कर सकते हैं. सो ये सी प्लस आई प्लस जी इज बेसिकली डोमेस्टिक एब्जॉर्प्शन जो कि आप वो ये गुड्स एंड सर्विसेज हैं जो कि आप डोमेस्टिकली एब्जॉर्ब कर रहे हैं, जो कि डोमेस्टिकली कंज्यूम कर रहे हैं. सो जब हम आउटपुट ओवरऑल एग्रीगेट सप्लाई से डोमेस्टिक एब्जॉर्प्शन माइनस कर देते हैं तो हमारे पास क्या रह जाता है, वो गुड्स एंड सर्विसेज जो कि एक्सपोर्टेबल है, जो कि हम एक्सपोर्ट कर सकते हैं. सो लेट्स गो बैक टू द टॉपिक. हमारे पास गुड्स मार्केट इक्विलिब्रियम की फॉर एन ओपन इकोनॉमी देयर आर टू कंडीशंस, एक सेविंग वाली और एक एग्रीगेट डिमांड एग्रीगेट सप्लाई वाली. सेविंग वाली क्या है, अगेन डिजायर्ड सेविंग मस्ट बी इक्वल टू डिजायर्ड इन्वेस्टमेंट प्लस नेट एक्सपोर्ट्स. ये हमारे पास कंडीशन है गुड्स मार्केट इक्विलिब्रियम की. सेकंड कंडीशन, एग्रीगेट सप्लाई मस्ट बी इक्वल टू डिजायर्ड कंजम्पशन प्लस डिजायर्ड सॉरी डिजायर्ड पर्सनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर्स प्लस ग्रॉस इन्वेस्टमेंट डिजायर्ड प्लस गवर्नमेंट परचेजेस प्लस नेट एक्सपोर्ट्स. हमारे पास ये दो कंडीशंस हैं. नाउ लेट्स एनालाइज कि हम ओपन इकोनॉमी को क्योंकि डिस्कस कर रहे हैं, ओपन इकोनॉमी में अब हम स्मॉल और लार्ज ओपन इकोनॉमीज के साथ डिस्कस करेंगे. स्मॉल ओपन इकोनॉमीज पहले डिस्कस करेंगे, उसके बाद लार्ज ओपन इकोनॉमीज डिस्कस करते हैं, क्योंकि देर आर इकोनॉमीज विच आर स्मॉल एज कम्पेयर टू द रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड एंड देर आर इकोनॉमीज विच आर रियली लार्ज ओपन इकोनॉमीज एज कम्पेयर टू रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड. सो लेट्स डील विद द स्मॉल ओपन इकोनॉमी फर्स्ट एंड देन विल मूव टू द लार्ज ओपन इकोनॉमी. सो स्मॉल ओपन इकोनॉमी हम यहां से देख सकते हैं, सेविंग एंड इन्वेस्टमेंट इन अ स्मॉल ओपन इकोनॉमी, हम स्मॉल ओपन इकोनॉमी के साथ डिस्कस कर रहे हैं. अब ये स्मॉल ओपन इकोनॉमी है क्या, व्हाई डू वी कॉल इट स्मॉल ओपन इकोनॉमी. ओपन इकोनॉमी तो वी अंडरस्टैंड के वी आर पार्ट ऑफ इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस इंटरनेशनल ट्रेड. स्मॉल, व्हाट डू वी मीन बाय स्मॉल इकोनॉमी, इसका मतलब ये है कि द इकोनॉमी इज टू स्मॉल टू अफेक्ट वर्ल्ड रियल इंटरेस्ट रेट. क्या मतलब है आसान लफ्जों में, कि एक कोई भी इकोनॉमी जिसको हम डिस्कस कर रहे हैं, जिसको हम स्मॉल कह रहे हैं, वो इतनी छोटी इकोनॉमी है कि वो वर्ल्ड रियल इंटरेस्ट रेट पर असरअंदाज नहीं हो सकती. किस तरह से, कि मिसाल के तौर पे अगर सोमालिया क्योंकि बहुत स्मॉल ओपन इकोनॉमी है एज कम्पेयर टू द रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड यूएस के मुकाबले में, चाइना के मुकाबले में, सो अगर वो अपनी सेविंग और इन्वेस्टमेंट डिसीजंस चेंज करे या वो अपनी बोरिंग और लैंडिंग चेंज करे तो उसमें क्या दुनिया के जो अवेलेबल अमाउंट है सेविंग और इन्वेस्टमेंट का लैंडिंग के लिए और बोरिंग के लिए क्या उस पर अफेक्ट कर सकती है. अगर दुनिया का लेट्स अज्यूम के 100,000 ट्रिलियन डॉलर्स पड़े हैं दुनिया के लिए लैंडिंग और बोरिंग के लिए और मैं उससे 0.01 ट्रिलियन डॉलर ना बोरो करूं तो उससे पे क्या अवेलेबल पूल पे ज्यादा फर्क आएगा, डेफिनेटली नॉट. लेकिन अगर अमेरिका लैंडिंग और बोरिंग अगर उसकी डिफर हो जाए, अगर वो रियल इंटरेस्ट रेट पे असरअंदाज हो सकता है, क्योंकि जब वो बोरो करेगा डेफिनेटली दैट बोरोज अ ह्यूज अमाउंट ऑफ मनी और जब वो लैंड करता है डेफिनेटली इट्स अ ह्यूज अमाउंट ऑफ मनी, ह्यूज सम ऑफ मनी. सो डेफिनेटली वर्ल्ड रियल इंटरेस्ट रेट पे फर्क आता है,
Whereas, अगर कोई ऐसा कंट्री जो कि इग्नोरेबल है, जो कि उस तरह से जिसका कंसिडरेबल साइज नहीं है इकोनॉमी का, अगर वो बोरिंग और लैंडिंग करता है तो वो रियल इंटरेस्ट पे इतना ज्यादा असरअंदाज नहीं हो सकता, क्योंकि वो बहुत निग्लिजिबल अमाउंट ऑफ मनी बोरो करता है और लैंड करता है. Whereas, big economies like the US, the China, the Germany, the UK, इस तरह की इकोनॉमीज जब लैंडिंग और बोरिंग करती हैं नेशनल इकोनॉमी में, तो डेफिनेटली वो वर्ल्ड रियल इंटरेस्ट रेट पे असरअंदाज होती हैं, वो उस पे अफेक्ट होती हैं, इन्फ्लुएंस करती हैं. सो स्मॉल ओपन इकोनॉमीज कौन सी हैं? वो इकोनॉमीज जो कि इंटरनेशनल ट्रेड भी कर रही हैं, लेकिन वो इतनी छोटी इकोनॉमीज हैं, उनका साइज इतना कम है कि वो वर्ल्ड रियल इंटरेस्ट रेट पे असरअंदाज नहीं हो सकती. लेट्स सी कि उनके लिए गुड्स मार्केट इक्विलिब्रियम कंडीशंस किस तरह से फाइंड आउट करते हैं. So we know that one real interest rate is this, and we have got desired saving as well as desired investment. So at 6%, हमें पता है कि desired saving और desired investment equal हो, तो हमारे पास equilibrium last chapter में attain हो रहा था, जब हम open economy का हिस्सा नहीं थे, जब when we were dealing with the closed economy. Now since we are part of the open economy, let's discuss कि यहाँ पे equilibrium कहाँ पे attain करते हैं. Definitely अगर let's assume कि 6% पे do we find equilibrium? You might be saying no, but the condition has changed. Let's assume यहाँ पे है क्या? 6% पे आपकी desired saving is this. Let's say this is 5 and desired investment is 1. So 6% real interest rate पे, world real interest rate पे लोग save कितना करने चाह रहे हैं? Economy is 5. और let's assume कि दो countries हैं. और इकोनॉमीज इन्वेस्ट कितना चाह रही हैं? 1, क्योंकि इंटरेस्ट रेट बहुत ज्यादा है. सो सेव करना तो चाहते हैं लोग, क्योंकि ज्यादा कमाना चाहते हैं, लेकिन क्योंकि कॉस्ट ऑफ बोरिंग बढ़ जाती है, सो लोग इन्वेस्ट कम करना चाहते हैं. सो डिजायर्ड सेविंग इज 5, वेयर एज डिजायर्ड इन्वेस्टमेंट इज 1. सो कितने का डिफरेंस है हमारे पास? इट्स ऑफ 4. अब ये 4 क्योंकि सेवर्स सेविंग ज्यादा है दुनिया में, क्यों क्या कर सकते हैं? सेविंग 5 की और इन्वेस्टमेंट 1 की है, तो क्या कर सकते हैं? Definitely, हम क्या कर सकते हैं? ये 5 रुपए क्या कर सकते हैं? सॉरी, ये 4 का जो डिफरेंस है, ये लैंड कर सकते हैं किसी भी और इकोनॉमी को. इफ यू सी, हमारे पास कंडीशन क्या है? डिजायर्ड सेविंग इज इक्वल टू डिजायर्ड इन्वेस्टमेंट प्लस नेट एक्सपोर्ट्स. अगर हमारे पास डिजायर्ड सेविंग्स हैं मिसाल के तौर पे 5 की और इन्वेस्टमेंट इक्वल है 1 की, तो प्लस क्या कर सकते हैं? बाकी क्या बचा? हमारे पास 4 बचता है, वो क्या कर सकते हैं? वो नेट एक्सपोर्ट्स कर सकते हैं. इनडायरेक्टली मैंने आपको पहले बता चुका हूं कि नेट एक्सपोर्ट्स करने का एक और मतलब क्या हो सकता है, कि वी कैन यूज दैट 4 रुपीज फॉर फॉरेन लैंडिंग. हम उधार भी दे सकते हैं. यू रिमेम्बर कि हमने 5 इक्विवेलेंट मेजर्स डिस्कस किए थे, जिसमें नेट एक्सपोर्ट्स कैन आल्सो बी कंसीडर्ड एज इंक्रीज इन फॉरेन लैंडिंग, जिसमें हम ये भी कह रहे थे कि करंट अकाउंट सरप्लस के इक्विवेलेंट भी से हम कह सकते हैं या लिख सकते हैं. सो सिमिलरली अब ऑल्टरनेटिवली हम यूज कर रहे हैं. So, ये जो 4 का डिफरेंस है, क्योंकि इस कंट्री ने सेव ज्यादा की हैं एज कंपेयर टू द इन्वेस्टमेंट, तो ये क्या कर सकती है? 4 रुपए की नेट फॉरेन लैंडिंग कर सकती है. इट्स नेट फॉरेन लैंडिंग कर सकती है 4 रुपए की. अगर ये 4 रुपए की नेट फॉरेन लैंडिंग करती है, तो डेफिनेटली ये गुड्स मार्केट इक्विलिब्रियम अटेन हो जाएगा, क्योंकि इन्होंने इन्वेस्टमेंट कितने की? 1 रुपए की. इनके पास सेविंग कितनी है? 5 रुपए की. 4 रुपए का ये क्या कर सकते हैं? किसी भी और इकोनॉमी को, क्योंकि ओपन इकोनॉमी है, वी आर डीलिंग विद ओपन इकोनॉमी नाउ, सो ये 4 रुपए किसी और कंट्री को उधार दे सकती है. सो एज पर ये लैंड कर सकती है 4 रुपए, क्योंकि अब सो गुड्स मार्केट इज इन इक्विलिब्रियम, क्योंकि 4 रुपए का जो डिफरेंस है, ये जो दैट गोज फॉर नेट फॉरेन लैंडिंग, जिसे हम नेट एक्सपोर्ट्स भी यहाँ पे कह रहे हैं. So net exports can also be alternatively used for net foreign lending. We have already discussed this. So let's now discuss on 2%. एक और केस हम डिस्कस करते हैं जिसमें वर्ल्ड रियल इंटरेस्ट रेट 2% पर है. यहाँ पे देखते हैं डेफिनेटली इंटरेस्ट रेट कम है, यहाँ पे 6% था, यहाँ पे 2% है. इंटरेस्ट रेट कम है तो लोग ज्यादा इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे होंगे, क्योंकि कॉस्ट ऑफ बोरिंग कम है, और क्योंकि इंटरेस्ट रेट कम है तो लोग कम सेव करना चाह रहे हैं, इकोनॉमीज कम सेव करना चाह रहे होंगे. So, saving 1 है. Let's assume के investment 5 करना चाहते थे और saving 1 है. Let's assume पाकिस्तान में total saving is 1. Amount of जो pool है हमारे पास saving का, वो 1 रुपए reflect करता है. Whereas total desired investment लोग कितनी करना चाहते हैं? 5 रुपए. अब क्या कर सकते हैं? हम borrow कर सकते हैं, क्योंकि हम ओपन इकोनॉमी के साथ डील कर सकते हैं. सो डेफिनेटली वी कैन बोरो अमाउंट, जो डिफरेंस है इसका सेविंग और इन्वेस्टमेंट का, हम वो बोरो कर सकते हैं. सो बोरिंग कैन आल्सो बी कंसीडर्ड एज करंट अकाउंट डेफिसिट. अगर
आपको याद हो हमने पहले डिस्कस किया है, यानी क्या मतलब है कि इन्वेस्टमेंट हमारी डिजायर ज्यादा है और सेविंग कम है हमारे पास, सो हम दुनिया से बोरो कर सकते हैं, जो डिफरेंस हमारे पास है। सो हमारे पास लेट्स अज्यूम कि एक ऐसा ग्राफ होता है जहां पे सेविंग और इन्वेस्टमेंट दोनों बराबर होती हैं, तो वहां पे डेफिनेटली बोरिंग और लैंडिंग जीरो हो जाती। सो इन तीनों कंडीशंस में हमारे पास गुड्स मार्केट इक्विलिब्रियम में है फॉर स्मॉल ओपन इकोनॉमी, यानी यहां पर भी ये जो है 6% पे भी आपको इक्विलिब्रियम नजर आ रहा है क्योंकि डिफरेंस हम लैंड कर सकते हैं। लेट्स अज्यूम हम इस कंडीशन का शिकार होते हैं, तब भी हमारी इकोनॉमी इक्विलिब्रियम का शिकार है, गुड्स मार्केट इक्विलिब्रियम में है क्योंकि हम ये जो अमाउंट है, जो डिफरेंस है, वो बोरो कर सकते हैं दुनिया से। ये अज्यूम हमारी डिजायर सेविंग और डिजायर इन्वेस्टमेंट इक्वल होती तब भी हमारे पास इक्विलिब्रियम होता है क्योंकि नीदर वी लैंड नॉर वी बोरो। सो इन ऑल दीज कंडीशंस वी हैव गुड्स मार्केट इक्विलिब्रियम क्योंकि हमारे पास गुड्स मार्केट इक्विलिब्रियम की कंडीशन चेंज हो गई है अब फॉर अ स्मॉल ओपन इकोनॉमी। क्या है ओपन इकोनॉमी के लिए कंडीशन क्या है? डिजायर्ड सेविंग मस्ट बी इक्वल टू डिजायर्ड इन्वेस्टमेंट प्लस नेट एक्सपोर्ट्स। अब स्मॉल ओपन इकोनॉमी क्या है कि वो इकोनॉमी जिसका अबव रियल इंटरेस्ट रेट अफेक्ट ना हो। अज्यूम करते हैं, मैं आपको थोड़ा सा और एक आइडिया दे दूं कि अगर ये ओपन इकोनॉमी होती, लार्ज ओपन इकोनॉमी होती तो क्या होता, तो डेफिनेटली अबव रियल इंटरेस्ट रेट इन्फ्लुएंस होता, आगे पीछे होता, मूव करता इकोनॉमी को इक्विलिब्रियम में लाने के लिए। लेकिन हम अज्यूम कर चुके हैं वी आर डीलिंग विद अ स्मॉल ओपन इकोनॉमी, सो हम वर्ल्ड रियल इंटरेस्ट रेट अफेक्ट नहीं होगा, वो चेंज नहीं होगा। जितना भी आपके पास है सेविंग या इन्वेस्टमेंट अपनी इकोनॉमी के लिए, जो डिफरेंस होगा वो आपको बोरो करना पड़ेगा या लैंड करना पड़ेगा। आपकी लैंडिंग या बोरिंग से दुनिया के रियल इंटरेस्ट रेट पर फर्क नहीं पड़ेगा। यहां हम देख सकते हैं कि वर्ल्ड रियल इंटरेस्ट रेट सेम है, आपके पास सेविंग ज्यादा है, इन्वेस्टमेंट कम है, सो यू विल लेंड टू द फॉरेन कंट्रीज। अगर यहां पे आपके पास 2% रियल इंटरेस्ट रेट पे आपके पास इन्वेस्टमेंट इतनी और सेविंग कम है, तो डेफिनेटली यू विल हैव टू बोरो। आप रियल इंटरेस्ट रेट को अफेक्ट नहीं कर सकते, बट यू डू इज यू बोरो एट दिस रियल इंटरेस्ट, वर्ल्ड रियल इंटरेस्ट रेट। अगर आपके पास सेविंग और इन्वेस्टमेंट जो डिजायर्ड है वो इक्वल है, सो यू डोंट नीड टू बोरो नॉट यू नीड टू लेंड। So, being a small open economy, you cannot affect and influence the world real interest rate. And then if you have the difference between desired saving and desired investment, either you have to lend or you have to borrow. So, the goods market is in equilibrium in all these conditions that we have. Now, we discuss effects of economic shocks in a small open economy. कि जब इकोनॉमी स्मॉल हो और ओपन भी हो तो इकोनॉमिक शॉक्स जो हैं वो किस तरह से उस पर अफेक्ट करते हैं। सो अगर थोड़ा सा देखा जाए, हमारे पास ये चार ग्राफ हैं, विल डिस्कस देम वन बाय वन। देखा जाए थोड़ा सा पहले मैं आपको बता दूं कि एज पर दिस कंडीशन, जब आपके पास ये सेविंग इज इक्वल टू डिजायर्ड इन्वेस्टमेंट प्लस नेट एक्सपोर्ट्स, मिसाल के तौर पर अगर सेविंग इन्वेस्टमेंट से ग्रेटर है, सेविंग 5 की और इन्वेस्टमेंट 1 की है, तो नेट एक्सपोर्ट्स क्या होगा? डेफिनेटली इट हैज टू बी पॉजिटिव, या नेट फॉरेन लैंडिंग हैज टू बी पॉजिटिव। सो नेट एक्सपोर्ट्स जब पॉजिटिव हो, जब सेविंग डेफिनेटली ग्रेटर है इन्वेस्टमेंट से, सो द नेट एक्सपोर्ट्स इज पॉजिटिव। जब नेट एक्सपोर्ट्स पॉजिटिव हो, बट अल्टरनेटिवली वी कैन यूज इज के करंट अकाउंट सरप्लस में, और अगर सेविंग कम हो, जब सेविंग 1 हो और इन्वेस्टमेंट 5 हो, तो डेफिनेटली नेट एक्सपोर्ट्स हैव टू बी नेगेटिव इन ऑर्डर टू मीट दिस कंडीशन। सो अगर नेट एक्सपोर्ट्स नेगेटिव हो तो हम कहते हैं करंट अकाउंट डेफिसिट है, जब नेट एक्सपोर्ट्स पॉजिटिव है, सरप्लस में है, तो करंट अकाउंट सरप्लस में है, नेट एक्सपोर्ट्स नेगेटिव है तो करंट अकाउंट डेफिसिट में है। सिमिलरली इससे एक और चीज हम अखस कर सकते हैं कि अगर सेविंग इन्वेस्टमेंट से ग्रेटर है तो डेफिनेटली करंट अकाउंट सरप्लस है, और अगर सेविंग इन्वेस्टमेंट से कम है तो डेफिनेटली करंट अकाउंट डेफिसिट है। वी कैन ऑल्टरनेटिवली यूज दिस, क्योंकि यहां से अगर देखें इस ग्राफ पे हमारे पास लेट्स अज्यूम कि ये वर्ल्ड रियल इंटरेस्ट रेट है, ये जो W यहां पे शो कर रहा है दैट इज वर्ल्ड रियल इंटरेस्ट रेट। सो अगर लेट्स अज्यूम इस रियल इंटरेस्ट रेट पे हमें क्या नजर आता है, करंट अकाउंट सरप्लस है या डेफिसिट है? अगर देखें यहां पे सेविंग हमारी इतनी है और इन्वेस्टमेंट हमारी इतनी है, सो सेविंग इज डेफिनेटली ग्रेटर देन इन्वेस्टमेंट। जब सेविंग ग्रेटर हो इन्वेस्टमेंट से तो करंट अकाउंट सरप्लस होता है, so we can call it current account surplus. So let's assume that the small open economy is experiencing current account surplus, uski saving jo hai desired saving is greater than desired investment. So ab dekhte hain ki supply shocks kis tarah se affect karte hain. Let's assume if there is an adverse supply shock, agar adverse supply shock ho
तो स्मॉल ओपन इकोनॉमी पे किस तरह से असर अंदाज हो सकता है? देखें ए से बी के दरमियान जो डिफरेंस है दैट इज करंट अकाउंट सरप्लस, मैंने यहां पे लिख दिया है. सो इस वक्त करंटली इकोनॉमी इज एक्सपीरियंसिंग करंट अकाउंट सरप्लस. लेट्स अज्यूम द इकोनॉमी इज हिट बाय एडवर्स सप्लाई शॉक. एडवर्स सप्लाई शॉक से क्या होता है? वी ऑल नो दिस, हम ये डिटरमिनेंट्स पढ़ चुके हैं कि एडवर्स सप्लाई शॉक से सेविंग कम हो जाती है. सेविंग कम होने से सेविंग कर्व शिफ्ट्स अप टू द लेफ्ट. सो सेविंग कर्व शिफ्ट्स अपवर्ड टू द लेफ्ट. सो अब कहां पे है आपके पास इस वन रियल इंटरसेप्ट पे कितना डिफरेंस बनाना है? वी हैव दिस पॉइंट सी. सो अब क्या है, वो जो करंट अकाउंट सरप्लस था दैट वाज डिफरेंस कितना था ए और बी, ये जो अमाउंट था करंट अकाउंट सरप्लस का एडवर्स सप्लाई शॉक की वजह से करंट अकाउंट का जो अमाउंट है वो जो मैग्नीट्यूड है वो कम हो गया, वो सी और बी के दरमियान रह गया. वी कैन सी दिस क्योंकि सेविंग कम हो गई. सेविंग कम होने से डेफिनेटली जो सेविंग और इन्वेस्टमेंट का डिफरेंस है अगर वो चार का था सो द करंट अकाउंट सरप्लस का अमाउंट कितना था चार. अगर वो सेविंग कम हो गई मिसाल के तौर पे तीन होके रह गई और इन्वेस्टमेंट वन ही है तो डेफिनेटली अब जो सेविंग का जो डिफरेंस है करंट अकाउंट सरप्लस का डिफरेंस दो रह गया. सो एडवर्स सप्लाई शॉक की वजह से सेविंग नेगेटिवली इफेक्ट हुई जिसकी वजह से करंट अकाउंट सरप्लस जो था वो हमारा कम हो गया. इनडायरेक्टली जब करंट अकाउंट सरप्लस कहते हैं तो इनडायरेक्टली अगर डेफिसिट में हमारे पास इकोनॉमी तो हम क्या कहेंगे, करंट अकाउंट सरप्लस का इंक्रीज होना, हम ये भी कह सकते हैं करंट अकाउंट डेफिसिट का डिक्रीज होना. इनडायरेक्टली अगर देखें करंट अकाउंट सरप्लस डिक्रीज हुआ, व्हाट वी मीन इज अगर डेफिसिट में होते हैं तो करंट अकाउंट सरप्लस करंट अकाउंट डेफिसिट इंक्रीज हो जाता है. लेट्स सी दिस नाउ. यहां पर हम डेफिसिट में क्यों, क्योंकि हमारे पास इस वन रियल इंटरेस्ट रेट पे हमारे पास इन्वेस्टमेंट इज ग्रेटर देन सेविंग. सो जब सेविंग कम हो इन्वेस्टमेंट से वी नो दिस के करंट अकाउंट डेफिसिट में. सो करंट अकाउंट इज इन डेफिसिट एट दिस पॉइंट. सो लेट्स अज्यूम कि यहां पे एडवर्स सप्लाई शॉक होता है. वी नो दिस दैट एडवर्स सप्लाई शॉक नेगेटिवली अफेक्ट्स डिजायर्ड सेविंग्स एंड द सेविंग कर्व शिफ्ट्स अप एंड टू द लेफ्ट. वो इफेक्ट चेंज नहीं होगा नो मैटर वी आर इन द वी आर एक्सपीरियंसिंग डेफिसिट्स और वी आर एक्सपीरियंसिंग सरप्लसेस. वो इफेक्ट चेंज होगा. अगर एडवर्स सप्लाई शॉक आता है किसी भी इकोनॉमी में तो सेविंग नेगेटिवली इफेक्ट होती है. लेट्स अज्यूम हम डेफिसिट में थे और एडवर्स सप्लाई शॉक हिट करता है सो हमारी सेविंग कर्व अपवर्ड टू द लेफ्ट शिफ्ट हो जाती है. सो अब हमारे पास लेट्स अज्यूम कि वी हैव अ पॉइंट सी हियर. सो अब जो डेफिसिट था हमारे पास पहले ए और बी का, अब वो बिकॉज ऑफ एडवर्स सप्लाई शॉक वो डेफिसिट इंक्रीज हो गया टू पॉइंट सी. लेट्स से वी हैव दिस पॉइंट सी. सो एडवर्स सप्लाई शॉक इंक्रीजेस डेफिसिट्स और डिक्रीजेस सरप्लस. एक ही चीज है अगर फिलोसॉफिकली थोड़ा सा अंडरस्टैंड करें तो आई एम सेइंग द सेम थिंग यूजिंग डिफरेंट पर्सपेक्टिव्स. यहां पे एडवर्स सप्लाई शॉक से करंट अकाउंट सरप्लस कम हो गया. करंट अकाउंट सरप्लस का कम होना मतलब करंट अकाउंट डेफिसिट का बढ़ जाना जो कि हम यहां पे देख सकते हैं. अगर हमारी इकॉनमी सरप्लस के बजाय डेफिसिट का शिकार होती तो डेफिनेटली एडवर्स सप्लाई शॉक से हमारी इकॉनमी का डेफिसिट बढ़ जाता, वो ए से सी तक चला जाता रादर देन बी तक. क्लियर है? आर यू क्लियर? सो एक चीज हमें ये समझ आ गई. अब देखते हैं इफेक्ट ऑफ इंक्रीज इन एक्सपेक्टेड फ्यूचर मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ कैपिटल क्या स्मॉल ओपन इकॉनमी में क्या फर्क आता है. दो केसेस हम डिस्कस करेंगे, एक में हम अगेन सरप्लस में है और दूसरे में हम डेफिसिट में. लेट्स अज्यूम अगर हमारी इकोनॉमी सरप्लस का शिकार होती, सेविंग ग्रेटर है इन्वेस्टमेंट से, सो अगर एक्सपेक्टेड फ्यूचर मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ कैपिटल इंक्रीज होता है लेट्स अज्यूम, तो क्या होता है हमें पता है इन्वेस्टमेंट का डिटरमिनेंट है. अगर एक्सपेक्टेड फ्यूचर मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ कैपिटल इंक्रीज होती है सो द इन्वेस्टमेंट इंक्रीजेस. जब इन्वेस्टमेंट इंक्रीज होती है सो इट शिफ्ट्स अपवर्ड टू द राइट. सो अब हमारे पास क्या पॉइंट है, वी हैव दिस पॉइंट सी. सो करंट अकाउंट सरप्लस जो कि हमारे पास ए और बी के दरमियान डिफरेंस था वो अब कम हो गया है बिकॉज ऑफ मोर इन्वेस्टमेंट. नाउ हमें जो हम लैंड कर सकते हैं थे जो हमारे पास सरप्लस था वो कम हो गया क्योंकि हमारे अपने लोग अब ज्यादा इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं. सो एज अ रिजल्ट ऑफ इंक्रीज इन एमपीकेएफ investment increased and it shifted upward to the right. Ultimately the current account surplus decreased. और अगर यहाँ पे देख लें अगर deficit में होते let's assume a क्योंकि investment greater है savings से so our economy is experiencing deficits.
अगर यहाँ पे एक्सपेक्टेड फ्यूचर मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ कैपिटल इंक्रीज होता है तो लेट्स सी व्हाट हैपेंस, हमें पता है इफेक्ट वही रहेगा, इन्वेस्टमेंट इंक्रीज हो जाती है नए लेवल पे। सो यहाँ पे अगर रियल इंटरेस्ट रेट को हम प्लॉट करें, हमारे पास यहाँ पे सी पॉइंट यहाँ पे हम प्लॉट करते हैं, सो डेफिसिट क्या हुआ, इंक्रीज हो गया। यहाँ पे करंट अकाउंट डेफिसिट था हमारे पास जो कि इंक्रीज हो गया, पहले करंट अकाउंट डेफिसिट था बी और ए के दरमियान, अब कितना हो गया बी और सी के दरमियान। सो व्हाट वी कैन कंक्लूड फ्रॉम दिस इज कि अगर आपकी इकॉनमी सरप्लस में है या डेफिसिट में है, एडवर्स सप्लाई शॉक क्या करेगा, एडवर्स सप्लाई शॉक या तो आपके करंट अकाउंट सरप्लस को डिक्रीज कर देगा या फिर करंट अकाउंट डेफिसिट को इंक्रीज कर देगा। करंट अकाउंट सरप्लस को या तो डिक्रीज कर देगा या तो करंट अकाउंट डेफिसिट को इंक्रीज कर देगा। सिमिलरली अगर आपकी इकॉनमी एमपीकेएफ चेंज होता है, इन्वेस्टमेंट कर्व चेंज होती है, तो इंक्रीज इन एमपीकेएफ एक्सपेक्टेड फ्यूचर मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ कैपिटल या तो करंट अकाउंट सरप्लस को कम कर देगा या तो करंट अकाउंट डेफिसिट को बढ़ा देगा। अगर हम इनडायरेक्टली देखें, वी आर सेइंग द सेम थिंग यूजिंग डिफरेंट पर्सपेक्टिव्स, करंट अकाउंट का सरप्लस का इंक्रीज होना यानी करंट अकाउंट डेफिसिट का डिक्रीज होना। इनडायरेक्टली मैं आसान और लफ्जों में आपको बता दूं, इफ आई कैन से दिस, कि मेरे प्रॉफिट इंक्रीज होने का क्या मतलब है कि मेरा लॉस कम हुआ है, या अगर मैं ये कहूं कि मेरा लॉस इस दफा कम होता जा रहा है, हर साल मेरा लॉस कम होता जा रहा है, इसका क्या मतलब है कि मेरा प्रॉफिट बढ़ता जा रहा है हर साल, दैट मींस दिस। सिमिलरली करंट अकाउंट सरप्लस का कम होना इनडायरेक्टली करंट अकाउंट डेफिसिट का इंक्रीज होना है, या करंट अकाउंट डेफिसिट का इंक्रीज होना करंट अकाउंट सरप्लस का कम होना है। वी कैन यूज देम ऑल्टरनेट। नाउ लेट्स डिस्कस सेविंग एंड इन्वेस्टमेंट फॉर लार्ज ओपन इकॉनमी। दिस लार्ज ओपन इकॉनमी, वी डिस्कस स्मॉल ओपन इकॉनमी इन द लास्ट सेक्शन, नाउ वी डिस्कस लार्ज ओपन इकॉनमी, वहां पे सेविंग और इन्वेस्टमेंट डिसीजंस किस तरह से अफेक्ट होते हैं। स्मॉल ओपन इकॉनमी के लिए हमने कहा था कि वो इकॉनमी जहां पे वी कॉल इट स्मॉल बिकॉज वो वर्ल्ड रियल इंटरेस्ट रेट को इन्फ्लुएंस नहीं कर सकती। लार्ज से हम डेफिनेटली हम वी मीन द इकॉनमी दैट कैन इन्फ्लुएंस वर्ल्ड रियल इंटरेस्ट रेट, वो इकॉनमी जो के वर्ल्ड रियल इंटरेस्ट रेट पे असरअंदाज हो सकती है, जिसके बोरिंग और डिसीजंस और लैंडिंग डिसीजंस, बोरिंग और लैंडिंग डिसीजंस वर्ल्ड रियल इंटरेस्ट रेट पे असरअंदाज हो सकते हैं, दे कैन हैव एन इम्पैक्ट ऑन दैट वर्ल्ड रियल इंटरेस्ट रेट। जब असरअंदाज हो सकते हैं देन डेफिनेटली वी कैन सी के वर्ल्ड रियल इंटरेस्ट रेट कम भी हो सकता है और ज्यादा भी हो सकता है। सो इन ऑर्डर टू अंडरस्टैंड दिस वी हैव टू इकॉनमीज, होम एंड फॉरेन। हमारे पास हमारे मुल्क में सॉरी हमारी इस दुनिया में लेट्स अज्यूम वी हैव ओनली टू कंट्रीज, होम एंड फॉरेन, और होम कंट्री जो है वी अज्यूम के वो सरप्लस में है और वो फॉरेन लैंडिंग कर सकता है, और फॉर द फॉरेन इकॉनमी वी अज्यूम कि वो डेफिसिट का शिकार है या वो बोरिंग के लिए तैयार है, क्योंकि जो डेफिसिट्स का शिकार होती है इकॉनमीज दे हैव टू गो फॉर द बोरिंग, और जो सरप्लस का शिकार होती है इकॉनमीज दे हैव द एबिलिटी द कैपेसिटी टू लैंड टू द अदर कंट्रीज टू द रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड। सो वी डिस्कस टू वर्ल्ड रियल इंटरेस्ट रेट जहां पे हम डिफरेंट सिनेरियोस डिस्कस करेंगे। लेट्स फर्स्ट डिस्कस द 6% वर्ल्ड रियल इंटरेस्ट रेट। 6% पे वर्ल्ड रियल इंटरेस्ट रेट पे आपकी जो होम कंट्री है उसकी इन्वेस्टमेंट है 150 और सेविंग है 450। सो कितना उनके पास सरप्लस है या वो कितना फॉरेन लैंडिंग के लिए यूज कर सकते हैं, दैट इज द डिफरेंस बिटवीन दीज टू। कितना हो जाएगा हमारे पास, दिस डिफरेंस इज 300, क्योंकि देयर सेविंग इज 450 और होम कंट्री की सेविंग 450 और इनके इन्वेस्टमेंट डिजायर्ड इन्वेस्टमेंट कितनी है 150। सो 300 का जो डिफरेंस है दे कैन लैंड टू द फॉरेन कंट्री, और उनके पास सरप्लस जो है वो फॉरेन कंट्री को 300 का की लैंडिंग दे सकते हैं। अब देखते हैं फॉरेन कंट्री के पास क्या सिचुएशन है। फॉरेन कंट्री के पास 6% वर्ल्ड रियल इंटरेस्ट रेट पे उनकी जो सेविंग है वो 550 है और उनकी जो इन्वेस्टमेंट डिमांड है वो है 650। So, उनकी जो डिजायर्ड सेविंग है इस 550 एंड डिजायर्ड इन्वेस्टमेंट इस 650, उनको कितनी बोरिंग, उनके पास करंट अकाउंट डेफिसिट है, कितने का डेफिसिट है 100 का, द डिफरेंस बिटवीन 650 एंड द 550, और वो कितने की बोरिंग चाहते हैं, वो 100 की चाहते हैं। ये होम कंट्री कितने की लैंडिंग करना चाहते हैं 300 की, और फॉरेन कंट्री कितने की बोरिंग करना चाहता है 100 की। सो अब हमारे पास कंडीशन क्या है गुड्स मार्केट इक्विलिब्रियम की,
for a large open economy, ke foreign borrowing must be equal to the foreign lending. Yani agar demand for foreign borrowing is great equal to the supply of foreign lending, to hamare paas goods market equilibrium hai. Indirectly hum ye keh sakte hain ke borrowing ki jo demand hai wo equal hai, honi chahiye foreign lending ki supply ki. Jitna ek country udhar lena chahta hai, utna hi ek country agar udhar dena chahta hai, to hamare paas large open economy equilibrium mein hai. Agar inme difference hai to equilibrium mein nahi hai. Ab dekh lete hain, ये कितना, ये कंट्री कितना उधार देना चाहता है? 300 रुपए. और ये कंट्री कितना उधार लेना चाहता है? 600 वन रियल इंटरेस्ट रेट पे 100 रुपए. सो फॉरेन जो सप्लाई ऑफ फॉरेन लैंडिंग है वो कितनी है? 300. और फॉरेन बोरिंग की डिमांड कितनी है? 100. सो 300 इज डेफिनेटली ग्रेटर देन 100. सो द इक्विलिब्रियम डज नॉट होल्ड. द लार्ज ओपन इकोनॉमी इज नॉट इन इक्विलिब्रियम एट 6% वर्ल्ड रियल इंटरेस्ट रेट. नाउ लेट्स डिस्कस 5%. 5% पे जो इनका है फॉरेन इनकी सेविंग है होम कंट्री की, डिजायर्ड सेविंग्स 400, डिजायर्ड इन्वेस्टमेंट इज 200. सो जो 200 का जो डिफरेंस है वो क्या कर सकते हैं? वो फॉरेन लैंडिंग के लिए यूज कर सकते हैं. नाउ लेट्स एनालाइज के फॉरेन कंट्री की बोरिंग डिमांड इतनी है या नहीं, क्योंकि रियल इंटरेस्ट रेट कम हो गया. आप देख सकते हैं कि उनकी सेविंग कम हो गई है और इन्वेस्टमेंट बढ़ गई है. सिमिलरली यही केस यहाँ पे भी होगा फॉरेन कंट्री में. फॉरेन कंट्री में 5% रियल इंटरेस्ट रेट के साथ उनकी सेविंग कम हो गई है, 550 से 500 पे आ गई है, और इन्वेस्टमेंट 650 से 700 पे इंक्रीज कर गई है. सो अब इनकी बोरिंग डिमांड कितनी है, क्योंकि वर्ल्ड रियल इंटरेस्ट रेट कम हो गया है. सो ये कितना बोरो कर सकते हैं, क्योंकि इनकी सेविंग 500 है और इन्वेस्टमेंट 700 है, कितनी डिजायर्ड है इनकी बोरिंग? 200. सो इनकी फॉरेन बोरिंग कितनी है डिमांड? 200. इनकी फॉरेन लैंडिंग की सप्लाई कितनी थी? 200. सो एट 5% वर्ल्ड रियल इंटरेस्ट रेट द लार्ज ओपन इकोनॉमी इज इन इक्विलिब्रियम. क्यों इक्विलिब्रियम है? कंडीशन क्या थी हमारे पास गुड्स मार्केट इक्विलिब्रियम, सॉरी सेविंग एंड इन्वेस्टमेंट के थ्रू जब हम गुड्स मार्केट इक्विलिब्रियम फाइंड आउट करते हैं फॉर लार्ज ओपन इकोनॉमी, के जो फॉरेन बोरिंग है मस्ट बी इक्वल टू द फॉरेन लैंडिंग. अब कंडीशन डिफरेंट है, यू मस्ट माइंड दिस, बेयर दिस इन माइंड के कंडीशन क्या है. फॉरेन लैंडिंग मस्ट बी इक्वल टू द फॉरेन बोरिंग. 6% पे फॉरेन लैंडिंग कितनी है? 300. फॉरेन बोरिंग कितनी है? 100. सो दे आर नॉट इक्वल. सो देयर इज नो गुड्स मार्केट इक्विलिब्रियम फॉर अ लार्ज ओपन इकोनॉमी एट 6% रियल इंटरेस्ट रेट. Whereas at 5% foreign lending कितनी है, या current account surplus इस country का कितना है? 200. और foreign borrowing demand कितनी है? 200. या current account deficit कितना है इस country का? 200. So ये 5% world real interest rate पे the large open economy is in equilibrium. एक और condition के through भी हम इसे analyze कर सकते हैं. Current account deficit of some country must be equal to the current account surplus of the other country. मिसाल के तौर पे यहाँ पे करंट अकाउंट सरप्लस कितना है? 300. और यहाँ पे करंट अकाउंट डेफिसिट कितना है? 100. सो करंट अकाउंट सरप्लस इज ग्रेटर देन करंट अकाउंट डेफिसिट ऑफ द फॉरेन कंट्री, सो द इकोनॉमी इज नॉट इन इक्विलिब्रियम. यहाँ पे करंट अकाउंट सरप्लस कितना है इनका? 200. और इनका करंट अकाउंट डेफिसिट कितना है? 200. सो द लार्ज ओपन इकोनॉमी इज इन इक्विलिब्रियम. सो देयर आर टू कंडीशंस दैट वी हैव डिटरमिंड के या तो फॉरेन बोरिंग मस्ट बी इक्वल टू द फॉरेन लैंडिंग हो, या फिर करंट अकाउंट सरप्लस मस्ट बी इक्वल टू द करंट अकाउंट डेफिसिट हो. इनमें से जो भी कंडीशन आप यूज करें, लेकिन मोस्ट पॉपुलरली ये करंट अकाउंट फॉरेन लैंडिंग और फॉरेन बोरिंग के थ्रू किताब में भी डिस्कस की गई है. सो वी बेटर स्टिक टू दिस. सो द कंडीशन फॉर लार्ज ओपन इकोनॉमी इज फॉरेन बोरिंग मस्ट बी इक्वल टू फॉरेन लैंडिंग. नाउ वी डिस्कस फिस्कल पॉलिसी एंड द करंट अकाउंट. वी नो के फिस्कल पॉलिसी में हम दो टूल्स यूज करते हैं, गवर्नमेंट परचेजेस, गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर्स एज वेल एज गवर्नमेंट रेवेन्यूज. और करंट अकाउंट में वी नो के नेट एक्सपोर्ट्स, नेट इनकम फ्रॉम अब्रॉड एज वेल एज नेट यूनिलेटरल ट्रांसफर्स हम डिस्कस करते हैं. सो इस टॉपिक में हम पढ़ेंगे एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट इन इकोनॉमिक्स विच इज ट्विन डेफिसिट. ट्विन डेफिसिट क्या है? ये बजट डेफिसिट, हमें पता है कि दो तरह के डेफिसिट कॉज होते हैं किसी भी इकोनॉमी में. एक बजट डेफिसिट होता है, एक करंट अकाउंट डेफिसिट होता है. बजट डेफिसिट क्या है? जब गवर्नमेंट के अखराजात एक्सपेंडिचर्स ज्यादा हों गवर्नमेंट की इनकम से, टोटल रेवेन्यू से, तो बजट डेफिसिट होता है. करंट अकाउंट डेफिसिट
जब ये जो तीन वेरिएबल्स हमने डिस्कस किए नेट एक्सपोर्ट्स नेट इनकम फ्रॉम अब्रॉड एज वेल एज नेट यूनिलैटरल ट्रांसफर्स अगर इनका टोटल सम नेगेटिव में आ रहा हो तो डेफिनेटली करंट अकाउंट डेफिसिट है अगर टोटल सम पॉजिटिव में आ रहा हो तो करंट अकाउंट सरप्लस है इक्वल हो तो डेफिनेटली इट्स बैलेंस्ड करंट अकाउंट इज बैलेंस्ड ट्विन डेफिसिट है क्या ट्विन डेफिसिट अगर जैसा यहां हम देख रहे हैं कुछ इकोनॉमिस्ट कहते हैं कि ये दोनों डेफिसिट्स जो हैं बजट डेफिसिट और करंट अकाउंट डेफिसिट ये बहुत क्लोजली लिंक्ड हैं whereas कुछ आर्ग्यू करते हैं कि इनका कोई रिलेशन नहीं है लेट्स डिस्कस व्हाट दैट इज ट्विन डेफिसिट बजट डेफिसिट को मैंने बीडी से रिफ्लेक्ट किया इन ऑर्डर टू शॉर्ट इट अगर देखें ट्विन डेफिसिट क्या है जब इंक्रीज इन बजट डेफिसिट कॉजेस करंट अकाउंट डेफिसिट इफ इंक्रीज इन बजट डेफिसिट कॉजेस नेशनल सेविंग्स टू फॉल इसको थोड़ा सा और आसान लफ्जों में देख लेते हैं ट्विन डेफिसिट है कि अगर बजट डेफिसिट जब इंक्रीज होता है वो करंट अकाउंट डेफिसिट को कॉज करता है जिसे हम ट्विन डेफिसिट कह रहे हैं जब बजट डेफिसिट इंक्रीज हो और वो कॉज करता है करंट अकाउंट डेफिसिट को कब कंडीशन है इफ जो इंक्रीज इन बजट डेफिसिट है वो कॉज करे डिजायर्ड नेशनल सेविंग्स टू फॉल सो ट्विन डेफिसिट में बजट डेफिसिट ट्विन डेफिसिट में कब कन्वर्ट होता है करंट अकाउंट डेफिसिट को कब कॉज करता है जब ये बजट डेफिसिट जो है वो नेशनल सेविंग को कम करे फॉल करे अगर ना करे तो डेफिनेटली बजट डेफिसिट करंट अकाउंट डेफिसिट को कॉज नहीं करेगा डेफिनेटली इट्स हार्डर टू अंडरस्टैंड इट राइट नाउ लेट्स डिस्कस इट इन डिटेल एंड देन वी डिस्कस बजट डेफिसिट लेट्स अज्यूम कि हमारे पास बैलेंस्ड बजट है गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर्स इक्वल टू गवर्नमेंट रेवेन्यूज हैं तो बजट डेफिसिट दो सूरतों में कॉज हो सकता है या तो कीपिंग द टी कांस्टेंट गवर्नमेंट परचेजेस इंक्रीज हो जाए एक्सपेंडिचर ज्यादा हो जाए इनकम उतनी रहे तभी बजट डेफिसिट हो सकता है या फिर गवर्नमेंट परचेजेस गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर्स कांस्टेंट रहे और टैक्सेस कम हो जाए इनकम कम हो जाए गवर्नमेंट फॉर सम रीजन तब भी हमारे पास बजट डेफिसिट कॉज हो सकता है सो लेट्स डिस्कस फर्स्ट जी को डिस्कस कर लेते हैं गवर्नमेंट परचेजेस को गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर्स को डिस्कस करते हैं फर्स्ट सो हमारे पास डिजायर्ड नेशनल सेविंग सिंस वी आर डीलिंग विद द ओपन इकोनॉमी सो वी नो के डिजायर्ड नेशनल सेविंग इज इक्वल टू वाई प्लस एनएफपी माइनस सी माइनस जी सो कीपिंग एवरीथिंग एल्स कांस्टेंट अगर जी इंक्रीज हो जाए जी इंक्रीज होने से वी नो के गवर्नमेंट कीपिंग द टी कांस्टेंट अगर सिर्फ जी इंक्रीज हो तो हमारे पास बजट डेफिसिट एक्सपीरियंस करेंगे सो अगर जी इंक्रीज हो कीपिंग एवरीथिंग एल्स कांस्टेंट वी नो के डिजायर्ड नेशनल सेविंग्स विल फॉल सो जी इंक्रीज हो रहा है बजट डेफिसिट कॉज हो रहा है वो डिजायर्ड नेशनल सेविंग्स को कम कर रहा है सो देयर मस्ट बी करंट अकाउंट डेफिसिट बीइंग कॉज्ड बिकॉज़ ऑफ दिस we also can see this graphically फिर उसे और एनालाइज करते हैं जब गवर्नमेंट purchases इंक्रीज हो रहे हैं गवर्नमेंट purchases इंक्रीज होंगे सो द डिजायर्ड नेशनल सेविंग विल फॉल लेट्स अज्यूम हम दो केसेस डिस्कस करेंगे यहां पे सरप्लस वाला भी और डेफिसिट वाला भी पहले डेफिसिट वाला डिस्कस कर लेते हैं जहां पे सेविंग कम है इन्वेस्टमेंट से या इन्वेस्टमेंट ज्यादा है सेविंग से वी नो जब इन्वेस्टमेंट ज्यादा हो सेविंग से तो हमारे पास करंट अकाउंट डेफिसिट होता है सो यहां पे करंट अकाउंट डेफिसिट का क्या डिस्टेंस है फ्रॉम ए टू बी लेट्स सी अगर गवर्नमेंट परचेजेस इंक्रीज हो तो नेशनल सेविंग कम होती है व्हेन गवर्नमेंट परचेजेस इंक्रीज तो दैट कॉज नेशनल सेविंग टू फॉल जब नेशनल सेविंग फॉल करती है तो हमें पता है ये डिजायर्ड नेशनल सेविंग कर्व विल शिफ्ट अप वर्ड टू द लेफ्ट सो हमारे पास वी हैव अनदर डिजायर्ड नेशनल सेविंग कर्व व्हिच इज पॉइंट सी को टच कर रही है यहां पे अगर देखें रियल इंटरेस्ट रेट को सी पॉइंट पे टच कर रही है सो जो डेफिसिट था पहले ए से बी के दरमियान था जो डिस्टेंस था इतना था अब डेफिसिट करंट अकाउंट डेफिसिट हैज इंक्रीज फ्रॉम ए टू सी सो बजट डेफिसिट जो कि इंक्रीज इन गवर्नमेंट परचेजेस से कॉज हुआ सो बजट डेफिसिट ने कॉज किया है करंट अकाउंट डेफिसिट को सो यहां पे हमें ट्विन डेफिसिट नजर आ रहा है दोबारा डेफिनेशन की तरफ थोड़ा रिपीट कर लेते हैं इंक्रीज इन बजट डेफिसिट जो कि गवर्नमेंट परचेजेस इंक्रीज होने की वजह से हमें नजर आ रहा है कीपिंग द टी कांस्टेंट सो इंक्रीज इन बजट डेफिसिट कॉज करंट अकाउंट डेफिसिट इफ बजट डेफिसिट कॉज नेशनल सेविंग्स टू फॉल हम यहां पे देख सकते हैं बजट डेफिसिट ने नेशनल सेविंग्स को लोअर किया है सो अल्टीमेटली इट कॉज्ड करंट अकाउंट डेफिसिट सो करंट अकाउंट ट्विन डेफिसिट हमें यहां से समझ आ जाता है कि जब बजट डेफिसिट हो वो कॉज करे करंट अकाउंट डेफिसिट को दो तरह के डेफिसिट्स कॉज हो बजट डेफिसिट कॉज करे करंट अकाउंट डेफिसिट को क्योंकि वो जो बजट डेफिसिट है वो डिजायर्ड नेशनल सेविंग को फॉल करता है लोअर करता है अगर वो डिजायर्ड नेशनल सेविंग्स फॉल ना होती तो शायद हमारे पास ट्विन डेफिसिट ना हो सो एज पर थ्योरेटिकल प्रोपोजिशन इफ गवर्नमेंट बजट डेफिसिट गवर्नमेंट बजट डेफिसिट ट्विन डेफिसिट क्या है गवर्नमेंट बजट डेफिसिट कॉजेज करंट अकाउंट डेफिसिट इफ
government budget deficit causes national savings to fall. ये हमारे पास deficit वाला किस्सा था, इसको हम surplus वाले किस्से में भी discuss कर सकते हैं. Let's assume कि आप किताब में ये वाला किस्सा discuss ज़्यादा किया गया है, लेकिन हमने पहले easy वाला करके देख लिया है, जो कि किताब में discuss नहीं किया हुआ. So let's assume कि अगर economy surplus में थी और government purchases increase हो, यानी government budget deficit हो जाए, तो क्या होगा? हमें पता है कि national savings fall करती है अगर G increase होता है, हम यहाँ से देख चुके हैं. तो अगर G increase हो और national savings fall करें, तो हमारे पास ये जो surplus था पहले A और B के दरमियान डिस्टेंस जो था वो अब कितना रह गया ए और सी और बी के दरमियान. पहले ये हमारे पास करंट अकाउंट सरप्लस ए और बी के जितना लेवल था, अब सी और बी का रह गया. सो करंट अकाउंट सरप्लस कम हो गया. इनडायरेक्टली करंट अकाउंट सरप्लस कम होने को हम इनडायरेक्टली क्या कहते हैं? करंट अकाउंट डेफिसिट का इंक्रीज होना, जो कि हम यहाँ पे देख चुके हैं. सेम इफेक्ट नजर आ रहा है, जो कि हमें यहाँ से इजिली समझ आ जाता है. सो गवर्नमेंट बजट डेफिसिट से जब करंट अकाउंट डेफिसिट कॉज हो, क्योंकि गवर्नमेंट बजट डेफिसिट नेशनल सेविंग्स को कम कर देता है, तो हम कहते हैं वो ट्विन डेफिसिट है. अच्छा, दूसरी कंडीशन देख लेते हैं. टी, अगर गवर्नमेंट परचेजेस कांस्टेंट रहे, गवर्नमेंट के अखराजात कांस्टेंट रहे और सिर्फ उनके उसकी इनकम कम हो जाए, टैक्सेस कम हो जाए, तो भी हमें पता है कि डेफिसिट कॉज हो जाता है. तो हमने टी से दो तरह की प्रोपोजिशन पढ़ी थी पहले. लेट्स अज्यूम वी हैव दिस, वी कैन रीड्रॉ दिस one graph only. ये deficit वाला discuss कर लेते हैं, we'll better understand it. अगर हमारे पास deficit is the distance between from A to B और taxes कम होते हैं, तो हमारे पास budget deficit cause होता है. हमने इसमें दो चीजें पढ़ी थी, एक Ricardian equivalence पढ़ा था जब assume करते हैं, और जब रिकार्डन एक्विवेलेंस अज्यूम ना करें. लेट्स अज्यूम कि रिकार्डन एक्विवेलेंस हम अज्यूम करते हैं यहां पे. अगर रिकार्डन एक्विवेलेंस अज्यूम करते हैं, तो हमें पता है कि टैक्स कट्स जो हैं वो डिजायर्ड नेशनल सेविंग को अफेक्ट नहीं करते. हमारी डिजायर्ड नेशनल सेविंग कांस्टेंट रहती है, फिक्स रहती है, क्योंकि लोग ज्यादा रैशनल हैं, दे कैन अंडरस्टैंड द डिसीजन मेकिंग ऑफ द गवर्नमेंट्स. सो जब टैक्सेस कम होते हैं, टैक्स कम हो या ज्यादा हो, तो रिकार्डन एक्विवेलेंस अज्यूम करता है कि लोगों की कंजम्पशन चेंज नहीं होगी, अल्टीमेटली उनकी डिजायर नेशनल सेविंग किसी भी इकॉनमी की चेंज नहीं होगी. जब डिजायर नेशनल सेविंग चेंज नहीं होगी, तो डिजायर नेशनल सेविंग यहीं पे रहेगी. सो गवर्नमेंट बजट डेफिसिट डज नॉट कॉज करंट अकाउंट डेफिसिट इन दिस केस. सो देयर इज नो ट्विन डेफिसिट इफ वी अज्यूम रिकार्डन एक्विवेलेंस. लेकिन अगर रिकार्डन एक्विवेलेंस अज्यूम ना करें, जो कि दूसरा केस है, टैक्स कम हो और लोग मायोपिक हैं, लोग नियर साइटेड हैं, लोग उस तरह से रैशनल नहीं है, और गवर्नमेंट लोगों के पास इतनी ज्यादा इंफॉर्मेशन सेट नहीं है, वो गवर्नमेंट के मूव्स को अंडरस्टैंड नहीं कर पाते, तो क्या होगा? अगर टैक्स कट हो, तो डेफिनेटली हमें पता है कि लोगों की इनकम इंक्रीज हो जाती है. हम डिस्कस कर चुके हैं पहले ये. जब लोगों की इनकम इंक्रीज हो जाती है, तो लोग अपनी कंजम्पशन बढ़ा देते हैं. जब कंजम्पशन बढ़ जाता है, तो डेफिनेटली डिजायर्ड नेशनल सेविंग कम हो जाती है. जब डिजायर्ड नेशनल सेविंग कम होगी, तो अगेन हम वी कैन सी दिस डिजायर्ड नेशनल सेविंग मूव करेगी अपवर्ड टू द लेफ्ट, और वो जो डेफिसिट है हमारा, वो ए और बी से बढ़ के ए और सी तक चला जाएगा. सो इवन इन केस ऑफ टैक्सेस, व्हेन द बजट डेफिसिट इज कॉज्ड बिकॉज ऑफ टैक्सेस, डिक्रीज इन टैक्स, तब भी करंट अकाउंट डेफिसिट कॉज होता है अगर डिजायर्ड नेशनल सेविंग फॉल करे. सो ट्विन डेफिसिट इन अ नटशेल क्या है? बजट डेफिसिट कॉज करता है करंट अकाउंट डेफिसिट को, अगर बजट डेफिसिट नेशनल सेविंग्स को कम कर दे. अगर वो नहीं करता